to give you more details about what are the diseases we are covering, how it works on the human system. So thank you so much for giving me permission. I would like to share the screen now. Ashtang Chikitsa. Online therapy for neuromusculoskeletal problems. जैसा कि हम आपको बता रहे थे, we will be covering neuromusculoskeletal problems. नमस्कार, I welcome you all to the Ashtang Chikitsa webinar. My name is Rachna Bothra and I'll be your host for today's webinar. I'm a part of an organization called Avisa Healing and Fitness Private Limited. In today's webinar, we will present to you a unique therapy for curing your neuromusculoskeletal problems that you or someone in your family may be suffering from but have not yet found permanent relief despite spending a good amount of money on various treatments. Ashtang Chikitsa can also be used as a preventive method so that your internal organs are functioning at their optimum levels. Now let's see how we connect the internal organs with the problems that you see externally. Now I'd like to introduce you all to Swami Raj Vibhuji, a rare Kumbhak yogi. Swami Raj Vibhuji has been transforming lives of thousands of people who have not found any relief even after years of using allopathic medicine. He has taken people out of chronic diseases like thyroid, BP, heart, diabetes, and even life-threatening diseases like cancer. With Avisa Healing and Fitness, we are reviving Ashtang Chikitsa to address the structural issues of a human being. So when we say structure of the human body, the musculoskeletal system is one of them. How the structure of the human body can function in its best possible way, that's our purpose at Avisa Healing and Fitness. Profound way of addressing the aspects of a human body. Who is this webinar for? For people who are tired of temporary treatments and are looking for a natural and permanent solution. For people who want to take charge of their health in their own hands and are willing to work on themselves to come out of their health problems. Reversing neuromusculoskeletal problems with Ashtang Chikitsa, freedom from pain and medicine. So Swamiji will talk about the Ashta Sharir, Srishti Sharir, Garbha Sharir, Dosha Sharir, Marma Sharir, Pramana Sharir, Sankhya Sharir, Prakriti Sharir, and the Vikriti Sharir. So when we talk about the neuromuscular health issues, jaisa ki maine aapko webinar ke shuruaat mein hi bataya tha, we are mainly concerned about the Prakriti and the Vikriti Sharir, the imbalances between the regenerative and the degenerative factors. Is that what causes the problems, or rather the pain and the immobility, inflammation that you face? Now let's move further as to what all Ashtang Chikitsa can heal. So ye dekha gaya hai ki har week jab participants join karte hain, these are the commonest problems that we encounter. Knee pain, lower back pain, hip issues, pain in the leg, drop foot, spine-related issues, slip disc, disc bulge, weak spine, spondylitis, frozen shoulder, drooping shoulder, tennis elbow, rheumatoid arthritis, osteoarthritis, osteoporosis, dislocation, neuropathy or the nerve issue. Ashtang Chikitsa can heal some further complicated diseases like muscular dystrophy, multiple sclerosis, TMJ disorder, varicose veins, psoriatic arthritis, Ehlers-Danlos syndrome, spinal stenosis, myasthenia gravis, Bell's palsy, cervical spondylosis, carpal tunnel syndrome, ataxia, Guillain-Barré syndrome, AVN, Alzheimer's disease, the dementia, glaucoma,
Vertigo, ankylosing spondylitis. Let's hear from Swami Raj Vibhu. Please pay attention to what he has to say about the human body and the diseases, because you will not find this information anywhere else. Through his knowledge, thousands of people suffering from chronic ailments have transformed their lives completely. It can change yours also. So thank you for listening to me patiently, and I'm sure we have heard the last part of the slide. Very, very important. So this 1.5 hour should be dedicated just to yourself, with no disturbance from children, pets, or anything else. क्योंकि आपको समझना है कि आपका शरीर कैसे काम करता है, एंड बिलीव मी, दिस इज अ वेरी वेरी यूनिक थेरेपी, और थाउजेंड्स ऑफ लोग ऑलरेडी अपनी बीमारियों से छुटकारा पा सकते हैं. तो क्या आप नहीं पाना चाहते हैं? यस और नो? यस और नो? आई एम जस्ट वेटिंग फॉर द आंसर बिफोर वी स्टार्ट द वीडियो टू लेट यू नो फर्दर हाउ द ह्यूमन सिस्टम वर्क्स. गिव मी अ क्विक थम्स अप. कितने लोग आर रेडी फॉर द अष्टांग चिकित्सा? थैंक यू सो मच डॉक्टर जोगीराज. वंस अगेन ओवर टू अनिल जी टू शेयर द वीडियो. So let's start. Neuromusculoskeletal problem. We are talking about neuromusculoskeletal problem. आपके शरीर में हड्डियों का, मांसपेशियों का और नसों का जो गठजोड़ होता है, they actually create every movement in your body. आपके शरीर में वही movement create करना है. So I'll take one example and let's go ahead understanding why problem happens and what is the solution. मैं एक एग्जाम्पल से शुरू करूंगा और उसको लेके हम समझेंगे. तो सपोज व्हाट इज द मोस्ट कॉमन प्रॉब्लम एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम. सबसे कॉमन प्रॉब्लम क्या है आज के समय? नी पेन. लेट्स टेक नी पेन एज एन एग्जाम्पल एंड अंडरस्टैंड व्हाट वी आर टॉकिंग अबाउट. हम बात क्या कर रहे हैं उसके बारे में नी पेन से स्टार्ट करते हैं, राइट? सो सम पर्सन हु गॉट एन इंजरी इन वन ऑफ द नीज विल गेट अ नी प्रॉब्लम इन दैट लेग, है कि नहीं? अगर एक नी इंजरी किसी का हो जाता है तो वो उस घुटने में उसको परेशानी होगी. और अ स्पोर्ट्स पर्सन हु हैज समहाउ डैमेज वन नी, एक अगर घुटने को किसी तरीके से एक स्पोर्ट्स के पर्सन ने, एक बंदे ने अगर डैमेज कर दिया है तो वहां पे प्रॉब्लम आएगी. बट दैट इज लोकलाइज्ड प्रॉब्लम. डज एवरीबडी हैज डैमेज देयर नीज? क्या सभी ने अपना नी डैमेज कर दिया? नो. People are still getting into problem. Then, when you go to the doctor with your knee problem, जब आप एक डॉक्टर के पास जाते हैं अपने घुटने की प्रॉब्लम लेके, and the most common thing that you hear is degeneration in the joint. जो सबसे कॉमन चीज है, जो सबसे पहले डॉक्टर बोलता है, वो तो आपके घुटने घिस गए हैं, isn't it? Degeneration. So the next thing can be degeneration. यानी कि आपके नी घुटने में जो कार्टिलेज था वो बन नहीं रहा, वो घिस रहा है, वो प्रॉपरली बन नहीं रहा, उसको बनना भी चाहिए था, रीजनरेशन भी होना चाहिए. रीजनरेशन इज ऑल्सो अ पार्ट ऑफ दिस ह्यूमन सिस्टम, बट रीजनरेशन इज नॉट हैपनिंग प्रॉपरली, डीजनरेशन इज हैपनिंग. दूसरा कारण हो गया, नाउ सम पर्सन गोज टू अ डॉक्टर विथ अ सोलोन नी, इन्फ्लेमेशन इन द नी, लालीपना है उसके घुटने में, इन्फ्लेमेशन है, सूजन है. The doctor will still say there is a localized problem at the knee. वो कहेगा एक्सरे करा लो, वो कहेगा जाके स्कैन करा लो, सीटी स्कैन करा लो, एंड ही वुड ट्राई टू सी द प्रॉब्लम देयर इटसेल्फ. वहीं पे वो प्रॉब्लम ढूंढने की कोशिश करेगा और सोल्यूशन ढूंढने की कोशिश करेगा. बट डू यू नो वाई इन्फ्लेमेशन हैपन इन योर बॉडी? वाई इन्फ्लेमेशन, इन्फ्लेमेशन क्यों होता है, सूजन क्यों आ जाती है आपके जोड़ों पे? शायद आपका लिवर ठीक नहीं है. इफ योर लिवर गेट्स इंपैक्टेड देर विल बी इन्फ्लेमेशन इन द बॉडी. इफ योर डाइजेशन इज नॉट प्रॉपर देर विल बी इन्फ्लेमेशन इन द बॉडी. थर्ड थिंग, इफ देर इज एन इंक्रीज्ड यूरिक एसिड इन योर बॉडी, योर किडनी इज नॉट फंक्शनिंग प्रॉपरली, देन ऑल्सो देर विल बी इन्फ्लेमेशन. सो क्या इसका रीजन ढूंढा गया आपके लिए?
Why this inflammation is happening? No. So even if you go for a liver test, liver will not show any sign of damage till it gets damaged to 95%. 95% जब तक लिवर का डैमेज नहीं होगा तब तक लिवर के टेस्ट में कुछ भी नहीं आने वाला. सो योर प्रॉब्लम विल रिमेन अनडायग्नोस्ड. यूजुअली दिस डायग्नोसिस आर नॉट डन. तो इन्फ्लेमेशन क्यों है यहां पे आपके जॉइंट में? प्रॉब्लम क्यों? बिकॉज देर इज अ लिवर प्रॉब्लम, बिकॉज देर इज अ किडनी प्रॉब्लम, बिकॉज देर इज एन इश्यू विथ डाइजेशन. नाउ रचना जी सेड आफ्टर मेनोपॉज ऑस्टियोपोरोसिस ऑस्टियोआर्थराइटिस is very common. Yes. What does it mean also? आपका घुटने का दर्द क्या रीजन क्या हो सकता है? Hormone imbalance, isn't it? Another reason is hormone imbalance. Hormone imbalance होगा तब भी आपके घुटने में दर्द आएगा, कमर में दर्द आएगा, lower back pain and your knee pain can happen. So what are you doing to balance your hormones? There is no way. कोई तरीका नहीं है. Now if the osteoporosis is has happened. हड्डियां अगर ब्रिटल हो गई, कमजोर हो गई हैं, पोरस हो गई हैं, बहुत जल्दी टूटने की आशंका रहती है इसके अंदर. इफ दे हैव बिकम ब्रिटल बाय कैल्शियम, हाउ मेनी पीपल हैव कम आउट ऑफ ऑस्टियोपोरोसिस बाय टेकिंग कैल्शियम? नॉट इवन अ सिंगल एग्जांपल, एक भी एग्जांपल नहीं है. रादर डू यू नो इफ यू टेक लॉन्ग टर्म कैल्शियम द चांसेस ऑफ ब्रेस्ट कैंसर विल इंक्रीज बाय 200%. So I'm just trying to tell you, don't see problem as a localized deficiency or disalignment or some kind of a breakdown at a localized position. The discrepancy at a localized position is not the only way to look at a problem. It can happen due to many reasons. So what we are talking about is there are 8 major factors. 8 कारण हैं. Because of which one problem happens, jiski wajah se ek problem aati hai. So if you really want to come out of problem, then you will have to work upon these 8 factors. 8 karanon pe kaam karna padega. This is Ashtang Chikitsa. Now, in the last 50 years, pichle 50 saal, 100 saal tak ka aap le ja sakte hain. There is example for that. Nobody has come out of their issues. Ghutne aaj tak kisi ke theek nahi hue na. Nobody has come out of their knee problem. ज्यादा से ज्यादा टू द एक्सट्रीम व्हाट द डॉक्टर विल से, डू अ नी रिप्लेसमेंट, अपने घुटने बदलवा लीजिए. सो व्हाट डज इट मीन? इट कैन नॉट बी ट्रीटेड अकॉर्डिंग टू द मॉडर्न ट्रीटमेंट. इट कैन नॉट बी ट्रीटेड, ये ठीक हो ही नहीं सकता. सो आई वुड टेल यू टू रिमेंबर योर ग्रैंडफादर ग्रैंडमदर. अपने दादा दादी नाना नानी को याद करें जरा, क्या उनको इतनी एज में प्रॉब्लम थी? डिड दे हैव प्रॉब्लम एट दिस एज? नो. So why deterioration or the problem was not happening at that time to this scale? इस स्केल में उस समय प्रॉब्लम हो ही नहीं रही थी. आज क्यों हो रही है? Because the system has gone weak and we are not doing anything on this human body to strengthen it. इसको मजबूत करने के लिए, strong करने के लिए हम कोई काम नहीं कर रहे. So let's start Ashtang Chikitsa. The first thing, when I'm talking about sharira, the word sharira means body and mind both. जब मैं आपको बोलूंगा शरीर, इसका मतलब body as well as mind. Because in कुंभक पद्धति, in कुंभक कलाचार और आयुर्वेद कलाचार, in योग कलाचार, there is nothing called as mind separately. It's always शरीर. Both body and mind complex is called as शरीर. मैं एक example दूं आपको. Let's take example. Open your mouth and try to think. अपना मुंह खोलिए और सोचने की कोशिश कीजिए. Open your mouth and try to think. Oh, it becomes difficult. 50 किताबें पढ़ लीजिए, दिमाग को रोकने का कोई तरीका नहीं मिलेगा. And just a little bit, if you know how it works, ये काम कैसे करता है, अगर ये आपको मालूम चल गया तो एकदम से पकड़ लेते हैं. You just catch it. Then and there. तो मुंह खोल के आप सोच नहीं पा रहे. So is your action and your mind different? Is your body and mind different? No, it is not different. ये अलग नहीं. So your body and mind complex constantly strives to live.
ये आपका शरीर हमेशा एक जद्दोजहद में रहता है जिंदा रहने के, हाँ या ना? सो देर इज समथिंग कॉल्ड एज प्रकृति, न्यू सेलुलर फॉर्मेशन, नए नए सेल्स और टिश्यूज आपके शरीर में बनते हैं। एंड देर इज अनदर एस्पेक्ट कॉल्ड विकृति, लॉट ऑफ सेल्स विच हैज एज्ड दे डाई, बहुत सारे ऐसे सेल्स और टिश्यू जो आपके शरीर में काम नहीं कर पा रहे ठीक से, वो खत्म हो जाते हैं आफ्टर अ सर्टेन टाइम पीरियड, सर्टेन एज, दे वेयर ऑफ। दिस इज वेयरिंग ऑफ इज कॉल्ड एज विकृति एंड प्रोडक्शन इज कॉल्ड एज प्रकृति, राइट? ये दो चीज हमेशा चल रही है, देर हैज टू बी अ बैलेंस ऑफ दीज टू थिंग्स, मैन्युफैक्चरिंग एंड रिलीज, ये दो चीजें हमेशा बैलेंस में होना चाहिए। नाउ आई एम गिविंग यू अनदर एग्जाम्पल, वी विल टेक एग्जाम्पल सो दैट यू अंडरस्टैंड व्हाट आई एम सेइंग, बहुत सारे एग्जाम्पल लेंगे समझने के लिए कि हम क्या बोल रहे हैं। ये दीज आर थिंग्स यू नो ऑलरेडी बट यू आर नॉट पेइंग अटेंशन टू योर बॉडी, आप ये चीज जानते ही हैं मगर वहां पे ध्यान नहीं जा रहा आपका। सो व्हेन देयर इज अ पोल्यूटेड एरिया, यू एंटर अ पोल्यूटेड एरिया, एक बहुत ही प्रदूषित जगह पे आप जाते हैं, इफ यू वॉच योर ब्रेथ, अगर अपनी सांसों को जरा ध्यान दे सांसों पे, व्हाट हैपेंस मोर, इनहेलेशन और एक्सहेलेशन, जरा सोचिए, प्लीज थिंक अबाउट इट, बिकॉज योर बॉडी इज द प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी। क्या करते हैं आप, ज्यादा इनहेल करते हैं, ज्यादा एक्सहेल करते हैं, ज्यादा सांस लेते हैं छोड़ते हैं, ज्यादा छोड़ते हैं आप, लेना नहीं चाहते हो, योर बॉडी डजेंट वॉन्ट टू। अगर धुआं कहीं भरा है तो आप देखेंगे आपकी सांस रुक जाती है, यू डोंट टेक इन, यू ट्राई टू एक्सहेल मोर। इफ यू गेट टायर्ड, अगर आप थक जाते हैं, व्हाट इज टायर्डनेस, थकना क्या हुआ, लॉट ऑफ टॉक्सिन्स इन द बॉडी, इजंट इट, व्हाट यू डू लॉन्ग एक्सहेलेशन, उफ, दिस इज व्हाट यू डू लॉन्ग एक्सहेलेशन, लेस इनहेलेशन। नाउ फॉर हॉलीडेज, इफ यू गो टू अ हिल स्टेशन, अगर हॉलीडे के लिए आप हिल स्टेशन में गए, व्हाट हैपेंस मोर, इनहेलेशन और एक्सहेलेशन, इफ यू ऑब्जर्व यू इनहेल मोर। जब भी आपके शरीर में सही सिचुएशन मिलती है, इफ देर इज अ राइट सिचुएशन, योर बॉडी वॉन्ट्स टू मैन्युफैक्चर मोर, इट इनहेल्स मोर। वेन देर इज अ बैड सिचुएशन, योर बॉडी वॉन्ट्स टू थ्रो आउट मोर, आपका शरीर चीजें बाहर निकालना चाहता है, मोर एक्सहेलेशन। सो हाउ इज योर एनवायरमेंट, नियर बाय एनवायरमेंट, आपने आसपास के वातावरण का क्या हाल किया? आपने नहीं, मैं तो कहूंगा सभी ह्यूमैनिटी, आई एम जस्ट टॉकिंग अबाउट ह्यूमैनिटी, आई एम जस्ट सेइंग इट इन दैट वे, हमने क्या किया वातावरण का, खराब कर दिया। डू यू थिंक योर बॉडी वॉन्ट्स टू इनहेल मोर और एक्सहेल मोर? इट वॉन्ट्स टू इनहेल लेस एंड एक्सहेल मोर। सो इज कंस्ट्रक्शन हैपनिंग मोर और डिस्ट्रक्शन हैपनिंग मोर? लॉट ऑफ डिस्ट्रक्शन, नो कंस्ट्रक्शन। सो आपके घुटने घिसेंगे कि नहीं घिसेंगे? बन तो रहे नहीं, आपने सिचुएशन नहीं छोड़ी। व्हाट काइंड ऑफ फूड यू आर ईटिंग, भोजन कैसा करना चाह रहे हैं? जेनेटिकली मॉडिफाइड फूड, इजंट इट? योर बॉडी डजंट वॉन्ट टू टेक इट, लेना नहीं चाहता, कभी कभी उल्टी कर देता है, बाहर निकाल देता है। योर बॉडी प्यूक्स इट आउट ऑल्सो समटाइम्स, वो बाहर निकालना चाहता है, इट डजंट वॉन्ट टू टेक इन। सो रीजनरेशन विल हैपन मोर और डी जनरेशन विल हैपन मोर? डी जनरेशन विल हैपन मोर एंड को रिलेटेड विद द सिचुएशन, इसीलिए आपके ज्वाइंट्स घिस रहे हैं, उनमें दर्द आ रहा है, रीजनरेशन नहीं हो रहा, नई चीजें नहीं बन रही, घिसे जा रहे हैं। सो देर इज एन इम्बैलेंस ऑफ प्रकृति एंड विकृति, इसका बैलेंस होना चाहिए था मगर ये बैलेंस नहीं हो पा रहा है। सो ये दो का अगर आप बैलेंस नहीं बनाएंगे, देर इज नो चांस ऑफ रिकवरी। सो व्हाट आर यू डूइंग टू क्रिएट अ बैलेंस ऑफ दीज टू थिंग्स? यू आर नॉट डूइंग एनीथिंग। तो आप ना ट्रीटमेंट करेंगे नहीं तो होगा कैसे? फर्स्ट ऑफ ऑल, so this is the first thing that we need to get to, a balance of prakriti and vikriti, a balance of regeneration and degeneration, and there is a method to do it, iska ek tarika hai karne ka, agar aap apne aap ko bachana chahte hain, what do you do, somebody is hitting you, koi aapko maar raha hai, you feel damage na, you think there will be a damage, what do you do, kya karte hain aap, saans rok ke tight kar lete hain apne aap ko, you hold your breath and tense your body, isn't it?
यस और नो, आप जानते हैं इस बात को, ऐसा नहीं है, वॉट एवर आई एम सेइंग यू नो इट ऑलरेडी। तो आप सांस रोक के बचाते हैं ना। अगर हॉरर मूवी देख रहे हैं, इफ यू आर वॉचिंग अ हॉरर मूवी, देर आर सर्टन सीन्स दैट यू डोंट वॉन्ट टू वॉच, देखना नहीं चाहते ना, हाथ रख लेते हैं आंखों पर। एक बच्चों बच्चे को देखो, सी अ किड, द किड विल क्लोज द आईज, सो यू होल्ड योर सेंसेस ऑल्सो टू प्रोटेक्ट योर सेल्फ, अपने आप को बचाने के लिए अपनी दृष्टि को। कहीं पे खराब स्मेल आया तो आप रोक लेते हैं ना सांस, यू होल्ड योर ब्रेथ। इफ देर इज अ बैड साउंड, यू क्लोज योर ईयर्स, आप नहीं सुनना चाहते इसको, यू होल्ड योर सेंसेस। सो होल्डिंग योर ब्रेथ, होल्डिंग योर सेंसेस इज कॉल्ड एज कुंभक, इसको नाम दे रहे हैं हम। सो इट इज नॉट जस्ट ब्रेथ होल्ड, इट इज द होल्ड ऑफ सेंसेस ऑल्सो। आपकी पंच तन्मात्राएं जो है, शब्द स्पर्श रूप रस गंध, ऑल द फाइव सेंसेस, यू होल्ड द सेंसेस टू प्रोटेक्ट योरसेल्फ। सो देयर इज अ वे ऑफ क्रिएटिंग मोर प्रकृति एंड बैलेंस आउट द विकृति। यू कांट स्टॉप विकृति। देखियो, देखिए, आप डिजनरेशन स्टॉप नहीं कर सकते, दिस इज अ नेचुरल प्रोसेस ऑफ लाइफ। यू विल एज, बट यू मस्ट एज ग्रेसफुली। ठीक है, तो हाउ टू बैलेंस विकृति, देर इज अ मेथड टू बैलेंस विकृति। अष्टांग चिकित्सा विल गिव यू दैट मेथड टू एनहांस प्रकृति एंड बैलेंस द विकृति। सो देन नेक्स्ट थिंग, व्हेन देर इज अ रीजेनरेशन, कोई नई चीज पैदा हो रही है, सो इट विल एक्सपैंड, इजंट इट, वो फैलेगा। एक शिशु इतना छोटा सा पैदा होता है, देर इज अ लिटिल इन्फेंट विच गेट्स बॉर्न एंड देन द इन्फेंट एक्सपैंड, इजंट इट। दिस एक्सपेंशन फैक्टर इज कॉल्ड एज संख्या। द रियल वर्ड फॉर एक्सपेंशन इज संख्या और प्रोपोर्शनेट एक्सपेंशन, दिस इज कॉल्ड एज प्रोपोर्शनेट एक्सपेंशन। सही तरीके से संतुलित विस्तार, इसको क्या कहेंगे, संतुलित विस्तार। सपोज योर वन हैंड बिकम्स लॉन्ग, द अदर हैंड रिमेन्स शॉर्ट, एक हाथ लंबा हो गया, एक हाथ छोटा रह गया, विल यू गेट ज्वाइंट प्रॉब्लम इन वन ऑफ द शोल्डर्स, आपको एक शोल्डर में ज्वाइंट प्रॉब्लम आएगी ना। सो इफ यू हैव वन लेग अ लिटिल लॉन्गर देन द अदर लेग, एक पांव ज्यादा लंबा है, दूसरा पांव थोड़ा छोटा है, सो यूल गेट नी पेन इन वन लेग, आपके एक पांव में नी पेन होगा, यूल गेट हिप पेन एट वन साइड ऑफ द हिप, इफ योर बॉडी इज नॉट अलाइन, द राइट साइड एंड द लेफ्ट साइड इज नॉट अलाइंड, यू विल गेट अ प्रॉब्लम, न्यूरो मस्क्यूलो स्केलेटल प्रॉब्लम। अगर आपकी एक मसल खिंच गए बिकॉज ऑफ अनइवन एक्सपेंशन, स्किन ढीली हो जाती है ना, स्किन बिकम्स फ्लैबी व्हेन देयर इज एन अनइवन एक्सपेंशन, यू गेट स्ट्रेच मार्क्स, इजंट इट। यू नो व्हाट इज स्ट्रेच मार्क, यू गेट स्ट्रेच मार्क बिकॉज देयर इज एन अनइवन एक्सपेंशन। असंतुलित विस्तार अगर होता है तो भी आपकी बॉडी में प्रॉब्लम आ सकती है, एट मसल्स एट जॉइंट्स, आपकी मांसपेशियों में प्रॉब्लम आ सकती है, मांसपेशियां फट सकती है, आपके जॉइंट में प्रॉब्लम आ सकती है ना, वहां पे। सो डिस अलाइनमेंट, इफ यू सी एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम, मोस्ट ऑफ द पीपल डू नॉट इवन वॉक स्ट्रेट, वे वी आर सिटिंग, द वे वी आर लिविंग आर लाइफ, वी डोंट इवन सिट स्ट्रेट। कितने लोग सीधा बैठते हैं, यू ऑलवेज टेक अ बैक रेस्ट, इजंट इट। सो देर इज ऑलवेज, देर विल बी, इफ यू डोंट यूज योर बॉडी प्रोपोर्शनेटली, देर विल बी डिसअलाइनमेंट, और आपकी ज्वाइंट प्रॉब्लम डिसअलाइनमेंट की वजह से भी हो सकती है। देर थ्री बेसिक डिसअलाइनमेंट दैट हैपन्स इन द बॉडी, तीन बेसिक डिसअलाइनमेंट है। नाभि, योर नेवल कैन गेट डिसअलाइंड, वी कॉल इट धरण। योर चेस्ट कैन गेट डिसअलाइंड, आपकी छाती डिसअलाइन हो सकती है, दैट पार्ट इज कॉल्ड एज कौडी। एंड योर लेग्स कैन गेट डिसअलाइंड, आपके जांघे डिसअलाइन हो सकती है, दैट इज कॉल्ड एज नले इन द लोकल टर्मिनोलॉजी, नाभि कौडी नले। नाउ इफ योर नाभि, इफ योर नेवल गेट डिसअलाइन, यू विल गेट इन टू डाइजेस्टिव इश्यू, मेटाबोलिक इश्यू। आजकल डायबिटीज बहुत हो रहा है ना, आजकल डायबिटीज बहुत हो रहा है। डू यू नो वन ऑफ द रीजन ऑफ डायबिटीज इज डिसअलाइनमेंट ऑफ द नेवल, बट नोबडी इज करेक्टिंग इट। इफ यू हैव
अस्थमा और एलर्जीज, रेस्पिरेटरी डिजीज, कोरोना इज ऑल्सो रेस्पिरेटरी थिंग. पीपल्स रेस्पिरेटरी कैपेसिटी इज गोइंग डाउन बिकॉज ऑफ द डिसअलाइनमेंट ऑफ कौडी और द चेस्ट फैक्टर एंड द डिसअलाइनमेंट ऑफ द थाइज और द लेग्स विल गेट यू इनटू हिप प्रॉब्लम, नी प्रॉब्लम, एंकल प्रॉब्लम, शियाटिका, दोस काइंड ऑफ थिंग्स. सो व्हाट आर यू डूइंग टू बैलेंस इट? आप क्या कर रहे हैं इसको बैलेंस करने के लिए? तो एक काम करें, लेट्स सी हाउ डू वी बैलेंस. हम बैलेंस कैसे करते हैं देखें जरा. अपने दाएं हाथ को पकड़ लें, होल्ड योर राइट हैंड ओवर द टॉप एंड ट्राई टू पुल इट, खींचने की कोशिश करें. जस्ट पुल ऑन द लेफ्ट साइड, बाई तरफ खींचने की कोशिश करें. वेन यू पुल, व्हाट यू डू? ये जोर लगाने के लिए आप क्या करते हैं? यू होल्ड योर ब्रेथ, येस और नो? सांस रोकी आपने? इवन इफ यू हैव टू अलाइन योर सेल्फ, वॉट इज द बेसिक की? वो कुंजी क्या है, वो चाबी क्या है? इट इज कुंभक, इट इज होल्डिंग योर ब्रेथ. सो इफ यू यूज ब्रेथ होल्ड इन अ पर्टिकुलर मैनर, यू कैन अलाइन द होल बॉडी. दैट इज वॉट वी टीच इन अष्टांग चिकित्सा, हाउ टू अलाइन योर बॉडी. एंड वंस योर बॉडी इज अलाइन, यू विल फील वेरी लाइट, आपको हल्का महसूस होगा. यू लूज एक्सेस ऑफ वेट, जो भी आपके शरीर में बचाने के लिए शरीर ने कुछ भी किया है वो आपका ठीक हो जाएगा. सो संख्या शरीर, दिस इज द सेकेंड फैक्टर. नाउ अगेन इफ यू हैव टू अलाइन और संख्या, इफ यू हैव टू करेक्ट द संख्या, यू हैव टू यूज कुंभक. नाउ लेट्स गो, लेट्स गो टू द थर्ड पार्ट, प्रमाण. नाउ वन मोर थिंग इन संख्या, वॉट आई वॉन्ट टू actually tell you that there is a way of doing a movement and holding the breath. Agar aapko tarika pata hai na, how to align, how you want to align your navel, how you want to align, how you can align your chest, agar ye tarika pata hai na, then only you will be able to align. So it needs a little commitment, ek thoda committed atmosphere chahiye hota uske liye. That is why we teach it in the class, hum class mein sikhate. Now the फोर्थ एस्पेक्ट, प्रमाण शरीर, प्रकृति विकृति संख्या प्रमाण. चौथे पे आ गए हम, प्रमाण. प्रमाण मीन्स डेंसिटी, इसका मतलब होता है डेंसिटी, गुरुत्व, भार, डेंसिटी. इसी को धातु भी कहते हैं, वी कॉल इट धातु. देर आर डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ टिश्यू इन योर बॉडी, इजंट इट? आपके शरीर में अलग अलग तरीके के कोशिकाएं हैं. लाइक बोन इज वेरी मच डेंस, हड्डी जो है वो बहुत भारी होती है. योर मसल्स इज लेस डेंसर देन योर बोन, आपकी जो मांसपेशियां हैं वो उससे कम घनत्व है उसमें. और आपके फैट में, एडिपोज टिश्यू जिसे कहते हैं, योर फैट मसल, वो योर फैट टिश्यू और एडिपोज टिश्यू इज वेरी लाइट कंपेयर टू द मसल्स एंड बोन्स. जिनके शरीर में मसल ज्यादा होगा उनका वेट ज्यादा होता है. पीपल हु हैव डेंसर बोन्स एंड मसल्स, देयर वेट इज हाई इवन दो दे आर लीन. वो पतले होने के बाद भी उनका भार ज्यादा होता है. So there are different kinds of tissues. This is called as Sapta Dhatu. Seven different density tissue ki hai aapke sharir. There are seven different densities, tissue of different densities. Rasa, Rakt, Mans, Med, Asthi, Majja, Shukra. These are seven densities. Ye alag alag bhar ke tissues hain. If the density becomes less, if you lose the density, your organ functioning will not happen properly. आपके अंदर जितने भी organs हैं, heart, liver, lungs, kidney, ये जितने भी organs हैं ना, इनको काम करने के लिए there is a density required. So we are losing on the density of our organ. हमारी organ weak हो रही है. What is diabetes? Your pancreas is not functioning properly. Your liver is not functioning properly. What is hypothyroidism? Your thyroid gland is not functioning properly. It has also a relation with liver. What is kidney disease? Your kidney is not functioning properly. Organ damage aajkal jyada hai. You will see more chronic disease are there. Organs are related disease. So, how do you correct your organ? Suppose there is a joint pain due to liver dysfunction. Liver ke karan aapke sharir mein joint pain, inflammation. So you will have to correct the liver. आपको लिवर ठीक करना पड़ेगा. Is there a medicine to correct liver? No, there is no medicine to rejuvenate your organ. आज तक कोई दवाई नहीं बनी है आपके हार्ट को ठीक करने के लिए, आपके किडनी को ठीक करने के लिए, आपके लिवर को ठीक करने के लिए, आपके पैनक्रियास को ठीक करने के लिए.
आपके लंग्स को, देर इज नो मेडिसिन, देर के नॉट बी अ मेडिसिन, दवाई हो ही नहीं सकती है. सो यू विल हैव टू वर्क इंटरनली, आपको अंदर काम करना पड़ेगा. अंदर आप काम कैसे कर सकते हैं? बाहर तो कर सकते हैं, यू कैन डू एक्सरसाइज, यू कैन डू वेट ट्रेनिंग, इजंट इट? बट पीपल इन टू स्पोर्ट्स एंड वेट ट्रेनिंग एंड एक्सरसाइज, दे ऑल्सो गेट डायबिटीज, दे ऑल्सो गेट हार्ट अटैक. 40-40 साल के जवान जो है वो बॉडी बिल्डर्स, वो हार्ट अटैक आ रहा है. एक्सरसाइज कैन नॉट रिजुवनेट योर ऑर्गन, एक्सरसाइज से आपका हार्ट स्ट्रांग नहीं होने वाला. सो हाउ विल इट हैपन, ये होगा कैसे? शुड वी डू ए लिटिल एक्सपेरिमेंट, एक एक्सपेरिमेंट करें. नाउ कीप योर लेफ्ट पाम लाइक दिस, अपने बाएं हथेली को ऐसा रखें, दाएं मुट्ठी बांध ले दाएं हाथ से, मेक अ फिस्ट फ्रॉम द राइट हैंड, कीप योर लेफ्ट पाम लाइक दिस एंड ट्राई टू पुश योर लेफ्ट पाम वेरी हार्ड. जोर से धक्का दीजिए अपने बाएं हथेली को, पुश कीजिए, जोर से पुश कीजिए. हाउ डू यू क्रिएट दिस स्ट्रेंथ ऑफ पुशिंग? ये जो शक्ति आप क्रिएट कर रहे हैं, जो स्ट्रेंथ पैदा कर रहे हैं धक्का देने का, कैसे कर रहे हैं? यू आर होल्डिंग योर ब्रेथ, यू आर होल्डिंग योर ब्रेथ बिहाइंड. करके देखिए दोबारा, अगेन डू इट अगेन, सी, पुश इट हार्ड, यू होल्ड योर ब्रेथ, सांस रोकते आप, बट सांस रोक के बाय होल्डिंग द ब्रेथ वेयर आर यू क्रिएटिंग द ट्रिगर? वो ट्रिगर कहां, वो एफर्ट कहां क्रिएट कर रहे हैं? यहां पर कर रहे हैं एफर्ट, बाहर कर रहे हैं, एक्सटर्नल एफर्ट डाल रहे ना, यू आर मेकिंग एन एक्सटर्नल एफर्ट. बाय होल्डिंग योर ब्रेथ यू आर मेकिंग एन एक्सटर्नल एफर्ट. सो व्हेन यू लिफ्ट समथिंग, कोई भार आप उठाते हैं, सो हाउ डू यू लिफ्ट वेट? वेट कैसे लिफ्ट करते हैं? यू होल्ड योर ब्रेथ. यू कांट लिफ्ट वेट विदाउट होल्डिंग योर ब्रेथ. यू होल्ड योर ब्रेथ एंड यू, व्हेन यू लिफ्ट वेट विद द राइट हैंड, सपोज कीजिए आप दाएं हाथ से वेट उठा रहे हैं, द ट्रिगर गोज टू द राइट हैंड मसल्स, दाएं हाथ के मसल में ट्रिगर चला जाता है. And this becomes strong. Your right hand muscle grows. ऐसा ही होता है ना, bodybuilding ऐसा ही होता है ना. This is what, how weight training and bodybuilding happens, isn't it? So by holding the breath, you are creating an external trigger. Now, very important part of this webinar. You hold your breath and do not move your body. What will happen? आप सांस रोक लें, अपने शरीर को बिल्कुल ना हिलाएं. क्या होगा? What will happen? You are not creating an external trigger. अब बाहरी दिशा नहीं दे रहे इसको, तो कहां जाएगा ये डायरेक्शन, कहां जाएगा? इंटरनली योर हार्ट रेट विल इंक्रीज, आपके हार्ट बीट से हो जाएगी ना, गर्मी लगने लग जाएगी, चल यू स्टार्ट स्वेटिंग आफ्टर सम टाइम, पसीना आ जाएगा. वेयर डिड द ट्रिगर गो? इनसाइड. सो बाय ब्रेथ होल्ड यू कैन क्रिएट एन इंटरनल ट्रिगर. कैन यू डायरेक्ट इट टुवर्ड्स योर हार्ट, towards your liver, towards your kidney, towards your thyroid, towards the other organ and make it strong? Iske alawa koi chara nahi hai, dekh lijiye. How you made one hand more stronger than the other? Ek haath kaise aapka zyada taakatwar ho gaya dusre se? Because you worked with that hand more, isn't it? Aapne us haath se zyada kaam kiya. And how did you work? Breath hold and direction. Breath hold and direction. That hand became strong. So if you do breath hold and direction inside, that organ will become strong. This is the only way. There is no other way. So how you can make rejuvenate your liver? How you can make your liver strong? How you can make your heart strong? By us creating a specific direction. This is Kumbhak therapy, which is a part of Ashtanga Chikitsa. So how do you correct the Pramana Sharira or the organ body? By creating an internal trigger. ठीक है, तो और दूसरा तरीका, देर इज नो नो मेडिसिन फॉर दैट, कोई दवाई नहीं है उसके लिए, एंड देर के नॉट बी अ मेडिसिन, कोई दवाई बन नहीं सकती. सो एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम एवरीबडीज ऑर्गन इज गेटिंग वीक, नॉट इवन पीपल लाइक यू, फॉर यंगस्टर्स ऑल्सो, छोटे बच्चों के भी ऑर्गन वीक हो रहे हैं. इस वक्त ये जरूरी है कि अंदर अंदरूनी काम किया जाए. इट इज इंपॉर्टेंट टू वर्क इनसाइड एंड रिजुवनेट योर ऑर्गन, मेक योर ऑर्गन स्ट्रॉन्ग. नाउ लेट्स कम टू द अदर पार्ट विच इज मर्म. Your organ, muscles, bones, they all work together, isn't it? Aapka heart, aapke muscles, your nervous system, muscles, bones, they all work together. If you take out heart, you will not be able to move. You will not be able to live. If you take out liver, you will not be able to live. So they all work together. So there are junctions. Aisi jagah hai jahan pe ki movement hoti hai. There are junctions. Muscle and nerve junction, muscle and bone junction, two bones and there is a junction. ऐसा ही है ना, दो हड्डियों के बीच में एक जोड़ है,
ऑर्गन आपकी आंतों के बीच में, लंग्स, ऑर्गन्स एंड द एक्सटर्नल बॉडी इज कनेक्टेड, ये सब जुड़ी हुई है कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं जुड़ी हुई। ये जो जंक्शन पॉइंट है, दिस जंक्शन पॉइंट ऑफ द वेरियस ऑर्गन्स इज कॉल्ड एज मर्मा। इफ दिस जंक्शन पॉइंट इज ओके, लुब्रिकेटेड एंड फ्लेक्सिबल, यू कैन परफॉर्म बेटर। अगर ये जंक्शन पॉइंट ठीक से काम कर रहे हैं, ठीक से मूवमेंट कर रहे हैं, तो आपका शारीरिक मूवमेंट ठीक से होगा, योर ऑर्गन फंक्शन विल हैपन प्रॉपरली। सो दीज आर कॉल्ड मर्मर्स। सो मर्मा नीड्स अ कॉन्स्टेंट रिजुवनेशन, इनसे इनको कॉन्स्टेंटली एक तरीके से मूवमेंट देना पड़ता है। टू कीप इट फाइन वी नीड टू एक्चुअली कीप मेक द मूव इन अ पर्टिकुलर वे कॉन्स्टेंटली। फॉर एग्जाम्पल, आई एम गिविंग अनदर एग्जाम्पल, इफ योर मर्मा आर नॉट फंक्शनिंग प्रॉपर, देर आर टू काइंड ऑफ सर्कुलेटरी मूवमेंट इन योर बॉडी। आपके शरीर में दो तरीके का मूवमेंट होगा, ब्लड सर्कुलेशन एंड लिम्फ सर्कुलेशन। ऐसे मान के चलिए, जस्ट थिंक अबाउट इट, देर आर टिश्यूज एंड सेल्स, आपकी कोशिकाएं हैं, द वेस्ट प्रोडक्ट प्रोडक्ट गेट्स थ्रोन आउट ऑफ देयर वॉल्स, वो अपने बाहर अपना वेस्ट छोड़ देते हैं, एंड बाय मूवमेंट ऑफ टिश्यूज एंड सेल्स, दीज वेस्ट प्रोडक्ट कम्स टू अ सर्टन प्लेस कॉल्ड जॉइंट्स और लिम्फ नोड। अंग्रेजी में उनको लिम्फ नोड कहते हैं। ऑल योर जॉइंट्स आर लिम्फ नोड। आप ऐसे कटकाते हैं तो आवाज आती है ना। इफ यू जस्ट टेंस द जॉइंट्स, देर विल बी अ साउंड, टक से आवाज आएगी ना। क्या हुआ? गैसेस रिलीज हुई, देर इज अ रिलीज ऑफ गैसेस एंड टॉक्सिन्स। सो इट ओनली हैपन्स थ्रू मूवमेंट, वो बिना मूवमेंट के नहीं होगा। ब्लड सर्कुलेशन कैन हैपन विदाउट मूवमेंट बिकॉज देर इज अ पंपिंग ऑर्गन, एक हार्ट है जो ब्लड सर्कुलेशन करवा रहा है, लिम्फ का कोई सर्कुलेशन नहीं करवा रहा। इट विल ओनली हैपन बाय मूवमेंट ऑफ द बॉडी। सो इफ यू मूव द बॉडी इन अ पर्टिकुलर वे, दीज टॉक्सिन्स दे गो आउट ऑफ द बॉडी, देर इज अ कॉन्स्टेंट रिजुवनेशन ऑफ सेल्स। इंटरनल एनवायरमेंट साफ बनेगा आपका, तभी देर विल बी प्रकृति, न्यू सेल्युलर फॉर्म, बेटर सेल्युलर फॉर्मेशन। अगर वो एनवायरमेंट ठीक नहीं होगा तो रॉन्ग सेल्युलर फॉर्मेशन कॉल्ड, एंड दिस इज कॉल्ड एज कैंसर। गलत सेल बनते हैं तो कैंसर कहते हैं ना उसी को। सो बिकॉज ऑफ एन इंटरनल एनवायरमेंट, कैंसर हैपन्स बिकॉज ऑफ अ कैंसरस एनवायरमेंट। और उसके लिए इफ यू वॉन्ट टू कम आउट ऑफ दैट, देन देर शुड बी कॉन्स्टेंट रिजुवनेशन ऑफ मर्म। तो इसमें हम मर्म अष्टांग चिकित्सा में, देर इज अ पार्ट इन अष्टांग चिकित्सा, देर इज अ पार्ट कॉल्ड एज अंग न्यास एंड मर्म विन्यास, विच एक्चुअली वर्क अपॉन देर इज अ पर्टिकुलर मूवमेंट इन अ पर्टिकुलर वे विथ अ पर्टिकुलर काइंड ऑफ ब्रीदिंग। इट्स अ पार्ट ऑफ अष्टांग चिकित्सा। नाउ गो अ लिटिल फर्दर, नाउ एवरीथिंग इज रेडी फॉर फंक्शनिंग ना, टिश्यूज, ऑर्गन, जॉइंट, मर्म, सब कुछ तैयार हो गया। नाउ यू फंक्शन, यू लिव योर लाइफ, यू डू मूवमेंट, यू डू फंक्शन, काम होता है ना। तो फंक्शन, देर आर थ्री थिंग्स विच आर अटैच टू फंक्शन, तीन चीजें हैं फंक्शन के साथ में जुड़ी, मटीरियल, एनर्जी एंड मूवमेंट। फंक्शन मीन्स थ्री थिंग्स, मटीरियल, एनर्जी एंड डायनामिज्म। इसी को कहते हैं कफ, पित्त, वात, दिस यू मस्ट हैव हर्ड ऑफ। आजकल तो बहुत सारी यूनिवर्सिटी चलती है, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी, फेसबुक यूनिवर्सिटी, यूट्यूब यूनिवर्सिटी, so everybody is educated. You know, at least you must have heard of this word called vata pitta kapha. Most of the people do not know what it is. They try to make an idea, but material, energy and dynamism, kapha pitta vata, most of the problem is attributed to dynamism. वात दोष ज्यादातर प्रॉब्लम के साथ में जुड़ा हुआ है। सो व्हाट इज योर जॉइंट प्रॉब्लम, व्हाट इज इट कॉल्ड एज? वात दोष, राइट? मूवमेंट को आप कंट्रोल कैसे करते हैं? व्हाट इज वात? मूवमेंट। वात आल्सो क्रिएट्स पेन, सो मूवमेंट, हाउ डू यू कंट्रोल मूवमेंट? इफ यू वांट टू मूव योर हैंड, हाउ डू यू कंट्रोल द मूवमेंट? अगर आप ऐसे ऐसे तेजी से हाथ हिलाए, देखिए पीछे, अपने पीछे देखिए, हाउ डू यू कंट्रोल दिस मूवमेंट? बाय होल्डिंग योर ब्रेथ इन अ पर्टिकुलर मैनर। अपनी सांसों को एक तरीके से चलाते हैं इसके लिए, यस और नो?
You control your movement by holding your breath. Without holding your breath, you cannot control your movement. तो वात दोष से बाहर आना है तो क्या करना पड़ेगा? इफ यू वॉन्ट टू कम आउट ऑफ वात दोष, वॉट यू नीड टू डू इज कंट्रोल योर मूवमेंट. कुंभक करना पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा? देर इज नो अदर वे. इफ यू अप्लाई ज्वाइंट पेन रिलीफ स्प्रेज और सम जेल, उससे क्या होगा? टेम्पररी यू विल गेट अ ज्वाइंट पेन रिलीफ. टेम्पररी, इट्स विल टेम्पररी. क्या आपका घुटना ठीक हो जाएगा? नो, इट विल नॉट हैपन. So if you want to really have a control over the movement of your body, over your life, then you must practice kumbhak. Koi aur chara hai nahi. So dosha, dosha sharir ko, if you want to correct the dosha imbalances in your body, the most potent way is kumbhak. Other ways are also available, but they are less potent. There are medicines, all the herbs, Ayurvedic herbs, they do vata pitta kapha balance, but to a certain extent. Keval ek extent tak hi kar sakte hain. They can be a little help, but they cannot be cure, rejuvenation. If you do kumbhak for 3 years, you will become 10 years younger. This is called as rejuvenation. So neuro problem, usually kehte neuro problem, somebody was talking about So, what people were talking about? Crohn's spondylitis and what else? Neuro problem. Now, something called as drop foot, neuropathy. है ना? ये चीज आपने सुना होगा. You must have heard of these things. So, neuropathy happens on, you don't have a control. Parkinson, again a neuro problem. There is neuro degenerative disease, which the doctor will say it doesn't become fine. It doesn't. No, there is no solution for that. There are sometimes autoimmune disorder of nervous origin, which for which there is no solution. Koi solution hai nahi. So I'll tell you some examples. Main aapko kuch example batata hun. So there was a person who was suffering from paralysis. A 64-year-old, 64, 65-year-old professor of Delhi University or some associate Delhi University ka koi college hai usme. So he suffered a paralytic stroke and lost sensation in one part of the body. He started doing kumbhak. In 3 months' time, he regained the sensation by almost 95% on that part. Now another example. There was a marathon. There is a marathon runner. She's a lady. A lady marathon runner. She started developing drop foot, uncontrolled legs. She couldn't control her legs. Suddenly, uska marathon sab band ho gaya. She was almost like stuck at one place. She started doing kumbhak. And after 4 to 5 months, she reported, I am preparing for next marathon. So there was a person who was suffering from myasthenia gravis, where the muscles are not in control. Aankhe padakti rehti hain, muscles hilte rehte hain. They are in always fluctuating mode. He started kumbhak and in 3 months' time, he reported that it's gone maximum, like it's gone about 80 to 85% is gone. Another person who was not able to speak for more than 2-3 words, he was not able to speak. Uska voice box related issue tha. It is also a neuro origin. So he started kumbhak in 4 to 5 months time. He said, I can talk for long now. Main kafi samay tak ab bol sakta hu jo pehle nahi bol sakta. So these are examples of people who have done kumbhak and they have come out of the problem of neuro origin. I'm talking about problems you are talking like Parkinson, paralysis and neuropathy. You can actually revive, your whole nervous system can revive. Let's get to the second last part or the seventh sharira. It is called as garbha sharira. Garbha means a quality. The Sanskrit word garbha means
अ क्वालिटी ऑफ एनवायरमेंट, एनवायरमेंटल क्वालिटी. सो गर्भ फंडामेंटली इज कॉल्ड एज क्वालिटी, एंड द क्वालिटी कैन बी क्रिएटेड बाय समथिंग कॉल्ड एज संस्कार. संस्कार इज अ वे ऑफ क्रिएटिंग क्वालिटी. सो गर्भ मीन्स क्वालिटी. गर्भ क्वालिटी और जेनेटिक्स आर कोरिलेटेड. आई एम टॉकिंग अबाउट, नाउ आई एम टॉकिंग जेनेटिक्स. व्हेन यू से गर्भ शरीर, इट इज योर जेनेटिक्स. योर जेनेटिक्स इज रिस्पॉन्सिबल फॉर योर पर्सनैलिटी, फॉर द क्वालिटी ऑफ योर बॉडी. हाउ मच योर बॉडी हैज पोटेंशियल, इन वॉट डायरेक्शन, इन वॉट वर्टिकल, इट इज योर जेनेटिक्स. Isn't it? This is called as Garbha Sharira. The Garbha Sharira gives you the genetics. Can you correct your genetics? It has also some relation with what you call as karma. When we say samskara, it is called as related to what you have done. So your genetics is also what you have done. Your genetics is also what you have done. So can you correct your genetics? Yes, 99% of your genetics can be changed. Now, the modern research says 99% of the total genetical quality is epigenetics, changeable genetics, variable genetics. You can actually change your genetics. So, earlier theory of genetics cannot be changed is now burst, is now being busted. So now you can change your genetics also. If the doctor says, oh, you have a problem because of your genetics, then tell the doctor, please change my genetics, because modern research says genetics can be changed. But they are thinking of stem cells, which is not the right way to approach genetics. I am telling you, Kumbhak is a way to change genetics. When you do Kumbhak, you are actually applying epigenetic triggers inside the body, which will change your genetics. And that's why people into diabetes, they drop their medicine. People of who have blood pressure issues, they don't need a medicine to control their blood pressure. Whatever genetics you say or what is being said in the world today can be changed. But you have to do certain things in a certain way. Only then it will happen. The last part is Srishti Sharira. Eighth Sharira is Srishti Sharira. Srishti means what? In which you are sunk. Like Srishti for a fish is the sea. एक मछली के लिए समुद्र सृष्टि है. सो द वॉटर अराउंड हर इज सृष्टि फॉर हर. सो फॉर आर फॉर ह्यूमन बीइंग द कॉस्मोस, ये ब्रह्मांड इज सृष्टि. सो इट अप्लाइज लॉट ऑफ फोर्सेस ना. वॉट इज एनवायरमेंट, वॉट इज यूनिवर्स, लॉट ऑफ फोर्सेस एक्टिंग ना. यू वॉक ऑन अर्थ इन द फोर्स विच इज कॉल्ड एज ग्रेविटी. ग्रेविटी पुल्स यू डाउन कॉन्स्टेंटली. Within this gravity, you walk. So you make an effort against gravity and then you walk. There is a very high environment or the pressure of this atmosphere. Atmosphere का प्रेशर है ना आपके ऊपर, उसके बावजूद भी आप मूव करते हैं, चलते हैं, सब कुछ करते हैं. यू डू एवरीथिंग. सो दिस इज सृष्टि. द फोर्सेस ऑफ एनवायरमेंट इज सृष्टि. नाउ आई एम ब्रिंगिंग अप समथिंग वेरी वेरी यूनिक एंड इंपॉर्टेंट. नाउ सपोज gravity pulls you down. You know this, gravity pulls you down. Why do you grow tall? Gravity तो आपको नीचे खींचता है ना, गुरुत्वाकर्षण आपको नीचे खींचता है. आप लंबे क्यों हो जाते हैं? एक पेड़ ऊपर क्यों उग जाता है? Why a tree grows up? Why a bird flies? Because you must be applying a force opposite to gravity. Yes or no? आप जोर लगा रहे होंगे ग्रेविटी के विरुद्ध. आप जानते भी नहीं है. You don't even know, notice. But you are applying a force opposite to gravity. Suppose कीजिए आपके अंदर this force becomes weak inside you. Gravity के opposite force लगाना कमजोर हो गया. आपको कैसा फील होगा? How will you feel in your body and mind? You'll feel heavy, pulled by gravity. आप उठा नहीं पाएंगे ना, हल्का महसूस नहीं कर पाएंगे. You'll not feel light. How will you feel? Heavy. ऊपर नहीं उठा पाएंगे तो नीचे heavy feel करेंगे. Where will the heaviness impact? ये heaviness कहां असर करेगा आपके? ज्वाइंट पे इट विल इंपैक्ट द ज्वाइंट, यस और नो? दिस हेवीनेस इज कॉल्ड एज स्ट्रेस, STRESS. यू टॉक अबाउट स्ट्रेस,
बट आपको मालूम नहीं है स्ट्रेस क्या है. यू थिंक सिचुएशन क्रिएट स्ट्रेस. नो, पुट 10 पीपल इन द सेम सिचुएशन, 5 विल गेट स्ट्रेस, 5 विल नॉट. इट इज नॉट द सिचुएशन, इट इज योर इनएबिलिटी टू हैंडल अ सिचुएशन क्रिएट स्ट्रेस. आपकी क्षमता नहीं है अगर किसी सिचुएशन को हैंडल करने की, तब आपको उसमें स्ट्रेस होगा. सो आर यू डूइंग एनीथिंग टू इंक्रीज योर केपेबिलिटी एंड द कैपेसिटी टू हैंडल सिचुएशन? नो, यू आर नॉट डूइंग इट. सो आई टॉक्ड अबाउट वन फोर्स, एक फोर्स के बारे में बात किया. द अपवर्ड फोर्स इज कॉल्ड उदाना इन कुंभक कलाचार, इन कुंभक विज्ञान वी कॉल इट उदाना. इसको हम उदान कहते हैं. Have you heard of this word उड़ान? उड़ान सुना है नाम आपने? उड़ना, उड़ान. This has come from the root udana. That means opposite to gravity force. There are 84 forces which you are struggling every moment from through. 84 अलग अलग forces में आप काम करते हैं. Your organs function according to these forces. So which force has gone weak in you because of which you have got into one problem? आपके अंदर कौन सा force weak हो गया जिसकी वजह से आप problem में आ गए? That is what we diagnose in प्राण शक्ति diagnosis. यही प्राण शक्ति diagnosis है. We find out the force which has become weak in you, and because of that you have got into one problem and then another and then another and then another. This is the root cause. So we do प्राण शक्ति diagnosis, and in the 9 weeks you learn the basic module and you get an extra class where the whole module get customized according to your system. 9 हफ्ते तक आप एक मॉड्यूल सीखते हैं. There are 3 things in that module which actually takes care of all these 8 aspects. ये 8 चीजों का वो ध्यान रखता है. 3 चीजें हैं. The first one is called as अंग न्यास. The second one is called as हठ विन्यास. The third one is called as कुंभक थेरेपी. So in 9 weeks you learn this module of 3 steps. And then you get an extra class of customization where we diagnose you and customize the whole module according to your system and problem. This is Ashtanga Chikitsa. So it takes care of all the Sharira. Sharira means body and mind complex, Prakriti, Vikriti, Sankhya, Pramana, Marma, Dosha, Garbha, Srishti. And it's a cycle. It's a cycle. So if you work upon the body, see, you will never get a magic pill. If you wait for eternity, you will not get a magic pill. Koi magic dawai nahi ban sakti sharir ke liye. Why? Because this body is, first of all, not designed for chemical medicine. Is your body designed for chemical medicine? No, your body is not designed for chemical medicine. Jab aap ek petrol ki gaadi lete hain, to diesel dalte hain usme. Would you put diesel into a petrol vehicle? No, not never. Common sense, it is designed for petrol. So when your body is not designed for chemical medicine, where does this common sense go? Ye common sense kahan chala jata hai is samay jab apne sharir ko istemal karte hain. That is why more medicine, more disease in the last 50 years. Enough example, isn't it? So you must work upon this body is magical. Let me give you this guarantee. ये शरीर बहुत मैजिकल है, ये ठीक करता है अपने आपको. दिस इज द ओनली गैजेट विच इज सेल्फ करेक्टिव और इट करेक्ट इट सेल्फ. ये खुद को ठीक करता है. आप मौका दें इसको. यू एम्पावर योर सिस्टम एंड यू विल सी मैजिक हैपनिंग इन योर लाइफ. सो इट इज इंपॉर्टेंट वेर एवर यू इन्वेस्ट योर टाइम मनी फोकस दैट थिंग ग्रोज. आपने दवाइयों पर इन्वेस्ट किया पिछले 50 सालों में, कितनी बढ़ गई, वो आपको रूल करने लग गए. आप हेल्थ पे इन्वेस्ट कीजिए. जस्ट इन्वेस्ट इन हेल्थ एंड यू विल सी योर हेल्थ विल इंप्रूव. नॉट ओनली योर हेल्थ, द हेल्थ ऑफ नेक्स्ट जनरेशन विल इंप्रूव. सो इट इज आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी दैट वी फोकस ऑन दिस ब्यूटिफुल सिस्टम दैट वी हैव बीन गिवन और गिफ्टेड विथ एंड ट्रांसफॉर्म आवर लाइफ, मेक आवर लाइफ बेटर. So I'll stop here. यहाँ पे मैं रुकूंगा. हाँ, so the team will take you forward. Team आपको आगे बताएंगे. Thank you so much for listening to Swamiji patiently. I'm sure we've got an insight on how the body works, and what you see locally is
not necessarily the problem. Now we will be sharing the program details. So over to Anilji to please share the program details. Meanwhile, please write down your name and number along with your problems so that I can take up the questions at the fag end of the webinar. Thank you so much. जी आप स्क्रीन देख पा रहे हैं हाँ ओके सो लेट अस नो अबाउट द अष्टांग चिकित्सा ऑनलाइन प्रोग्राम डिटेल्स नाउ लॉट ऑफ पीपल आर वेटिंग फॉर इट काफी लोग इंतजार कर रहे हैं प्रोग्राम डिटेल्स के लिए क्लासेस कब होंगी क्या क्या टाइमिंग रहेंगे फीस क्या रहेगी ये सब डिटेल जल्दी से जान लेते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल दिस इज अ गाइडेड प्रोग्राम विच इज कंडक्टेड ऑनलाइन बाय ट्रेन्ड कुंभक मेंटर्स पहली बात तो ये है कि ये एक ऑनलाइन प्रोग्राम है जो कुंभक मेंटर्स के द्वारा संचालित किया जाता है कंडक्ट किया जाता है ये पहली बात हुई देन देयर आर थ्री मॉड्यूल्स इन द प्रोग्राम एज स्वामी जी टॉक्ड इन द वीडियो आल्सो जैसा कि स्वामी जी ने वीडियो में भी बताया कि प्रोग्राम के तीन मॉड्यूल्स हैं वात पित्त एंड कफ मॉड्यूल 1, 2 एंड 3 ड्यूरेशन ऑफ ईच मॉड्यूल इज 3 वीक्स और 21 डेज So total duration becomes 63 days or 9 weeks. But here you see that I have written 9 plus 1. So it becomes 10 weeks. Why 1 week extra? We'll get to understand shortly. ये एक हफ्ता इसमें क्यों जुड़ गया है? ये भी हम थोड़ी देर में जानेंगे. There'll be 2 live classes every week, out of which one is called the learning class or the main class, and the other one is called the mentoring or the practice class. हर हफ्ते 2 live classes रहेंगे एक क्लास कहलाती है मेन क्लास या लर्निंग क्लास और दूसरी कहलाती है मेंटरिंग या प्रैक्टिस क्लास आगे आप क्या कर सकते हैं व्हाट आर द नेक्स्ट स्टेप्स द फर्स्ट स्टेप इज टू पे द प्रोग्राम फी एंड देयर इज अ स्पेशल वेबिनार प्राइसिंग फॉर पीपल हु आर अटेंडिंग इट लाइक पहले आप प्रोग्राम फी पे करते हैं और एक स्पेशल वेबिनार प्राइसिंग है जिसकी हम आपको बताने वाले हैं जिसके बारे में आफ्टर दैट यू फिल द पार्टिसिपेंट ऑनबोर्डिंग फॉर्म सो दैट वी कैन क्रिएट लॉगिन क्रेडेंशियल्स फॉर कोर्स एक्सेस ये कोर्स एक्सेस क्या है इसकी भी हम बात करेंगे एंड देन यू स्टार्ट योर क्लासेस स्टार्टिंग विद मॉड्यूल 1 और द वात मॉड्यूल देन मॉड्यूल 2 एंड मॉड्यूल 3 ऑल मॉड्यूल्स हैव टू बी कंप्लीटेड तीनों मॉड्यूल्स कंप्लीट करने होते हैं There is no choice to choose because the whole program, the full program comprises of all the three modules. Total classes, module 1 has 6 classes. Same is for module 2, module 3. So, sabhi modules mein, teenon modules mein 6-6 classes. So, total 18 classes. But in the white, you can see that I've written 18 learning plus 1 review class plus 1 customization class. There'll be in the 19th class, there'll be a review of all the previous classes. Then there'll be a customization class. Ek customization class rahegi, to aapki 20th class hogi. Iske baare mein bhi hum thoda detail mein aage discuss karne wale hain. So total engagement with us will be of 10. Hamare saath aap 10 hafte tak rahenge. Jo aapke program ki avdhi rahegi. Batch 168 is starting on 8 January, which is a Monday at 6:30 p.m. Monica ji, please do not scribble on the screen. Let me just erase this. Okay. And the morning come weekend batch is on 27th January, which is a Saturday. So these classes are conducted on Saturdays and Sundays only. And evening classes are conducted on Mondays and Thursdays. We'll provide all the details in the WhatsApp group as well as in chat here also. ओके आगे बढ़ते हैं व्हाट इज द क्लास एक्सपीरियंस लाइक क्लास का कैसा अनुभव रहता है एज यू मस्ट हैव अंडरस्टूड बाय नाउ दीज आर लाइव सेशंस आप अभी तक समझ चुके होंगे कि ये लाइव सेशंस रहेंगे जैसे कि आप अभी जूम ऐप के ऊपर ये वेबिनार अटेंड कर रहे हैं उसी तरीके से आप क्लासेस अटेंड करेंगे मेंटर्स वॉच ऑल द पार्टिसिपेंट्स सो दिस इज द रीजन यू टू कीप योर कैमरास स्विच्ड ऑन ड्यूरिंग योर क्लासेस So that mentors can observe you and give you proper instructions and correct you if there's a need. Then there'll be written instructions in English and Hindi. English Hindi dono mein likhit nirdesh bhi rahenge.
session recordings will be provided. What are these session recordings? These are the recordings of the classes, the live classes. All the classes are recorded, and the recording will be uploaded to your course dashboard. You'll get a login ID and password. And as soon as you log in, you will be able to see all the previous recordings of all the classes. Right? Aage badhte hain. Then a lot of extra things will also be there, like mental practices, unique diet perspective. Mind you, this is not a diet plan. You'll get a video from Swamiji in which he talks about how to use food in a way that the food supports your body and not harm it. एक आपको वीडियो मिलता है इसमें स्वामी जी का, जिसमें खाने के बारे में बताते हैं कि किस तरीके से आपने उसको इस्तेमाल करना है ताकि वो सपोर्ट करे आपके बॉडी को, उसको नुकसान ना करे. Then there'll be simple detox processes and a lot of knowledge will be shared during the course of your 10 weeks. And before I share the program details, it's also very important to know who this program is not for. ये भी जानना जरूरी है कि इन लोगों के लिए प्रोग्राम नहीं है, ताकि ये क्लियर हो सके कि इनके लिए है. दिस इज नॉट फॉर पीपल हु आर लुकिंग फॉर अ मैजिक पिल एंड वॉन्ट रिजल्ट टुमारो. स्वामी जी मैजिक पिल की बहुत बात करते हैं, बिकॉज वी गेट इन टू दिस माइंड सेट स्पेशली वेन वी आर सफरिंग फ्रॉम सो मैनी ईयर्स, कि कोई ऐसी दवाई मिल जाए कि एकदम ठीक हो जाऊँ. बट ऐसा कुछ नहीं होने वाला है और एकदम से रिजल्ट नहीं मिलने वाले, बिकॉज सी problem that you are into did not come overnight, so it will not go overnight also. रातों रात ये जो problem आपके शरीर में नहीं आई थी तो रातों रात जाएगी भी नहीं, ये जरूरी है समझना. And this is not for those who are not ready to work on their body. ये उन लोगों के लिए भी नहीं है जो अपने शरीर पर काम करने के लिए तैयार नहीं है. Because every day you will be investing 80 to 90 minutes initially while doing your daily क्रियाज. शुरुआत में आपको 80 से 90 मिनट लगेंगे हर दिन अपनी क्रियाओं को करने के लिए. तो अगर इस तरीके का आपके पास समय नहीं है तो भी ये प्रोग्राम आपके लिए नहीं है. एंड दिस इज नॉट फॉर दोज वेरी पेशेंट. वी अंडरस्टैंड व्हेन यू आर इनटू पेन, सम क्रॉनिक एलमेंट, पेशेंस गोज डाउन, बट स्टिल फ्रॉम आवर साइड वी हैव टू से दिस दैट यू हैव टू बी पेशेंट. एंड दिस इज नॉट फॉर दोज लुकिंग फॉर अ फ्री ट्रीटमेंट और जस्ट सम टिप्स. दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट. ये बहुत जरूरी पॉइंट है क्योंकि आप सभी ने व्हाट्स फेसबुक पर या इंस्टाग्राम पर कोई एडवर्टीजमेंट देखा होगा जिसमें हम कहते हैं फ्री इंट्रोडक्टरी वेबिनार. इन आर एडवर्टीजमेंट वी एडवर्टाइज दैट वी से दैट देयर इज अ फ्री इंट्रोडक्टरी वेबिनार अबाउट अष्टांग चिकित्सा. लॉट ऑफ पीपल दे मिसअंडरस्टैंड दैट द ट्रीटमेंट इज फ्री, सो दैट वी हैव टू क्लैरिफाई फ्रॉम आवर साइड. द वेबिनार दैट यू आर अटेंडिंग राइट नाउ इज फ्री बिकॉज देयर इज एन इंट्रोडक्शन टू अष्टांग चिकित्सा. द ट्रीटमेंट of 9 weeks or the 10 weeks that you'll be with us, that is a supervised, that has to be done under expert supervision. That is, that has a fee to it. So wanted to clarify this. And if you attended the webinar in the hope that there'll be some tips given, this is not that kind of a webinar. Because tips se kaam nahi chalta hai. Agar tips se bimariyan theek honi hoti to हजारों वीडियोस हैं यूट्यूब पर, हजारों एक्सपर्ट्स हैं जो आपको पता नहीं कितने टिप्स दे रहे. बट अगर बीमारी को जड़ से खत्म करना है तो एक सिस्टमेटिक प्रोसेस होता है, उसकी जड़ पता करनी होती है, जो इस प्रोग्राम में स्वामी जी पता कर पाते हैं. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट था क्लैरिफाई करने के लिए. आगे बढ़ व्हाट ऑल यू गेट इन द प्रोग्राम, आपको मिलता क्या है प्रोग्राम में, होता क्या है. प्राण शक्ति डायग्नोसिस फॉर रूट कॉज डिटर्मिनेशन. If we were to put a price or a fee to this alone, this would be the whole cost of this program. अगर इसका एक कोई फीस ले पाते तो शायद पूरे प्रोग्राम की जो कॉस्ट है वो इसकी होती. बिकॉज ज्यादातर प्रॉब्लम, ज्यादातर जो ट्रीटमेंट्स है मार्केट में, वो जड़ पता नहीं कर पाते हैं, नहीं लगा पाते हैं, जड़ पत का पता नहीं लगा पाते हैं, जिसकी वजह से वो एक्सपेरिमेंट्स करते हैं. एक दवाई देंगे फिर दूसरी काम नहीं करेगी, दूसरी इस तरीके से बदलते रहते हैं. So, what exactly is this? Let me try to explain how this is done. First of all, this is an online diagnosis. And secondly, it's a non-medical diagnosis. पहली बात तो ये है कि non-medical diagnosis है और एक online diagnosis है. अब दोनों ही बातें बहुत बड़ी अजीब सी लगी होंगी आपको. Both the things may sound strange to you. Because we've been used to
going to a diagnostic center, giving a sample of our urine, blood, getting a scan, MRI, X-ray, all these things. So, फिर ये होता कैसे? How is this done online? Let me explain in short. You'll get a form and an online form in which you'll be asked to do some experiments on your breath and emotions. आपको एक फॉर्म का लिंक मिलेगा और आपको कुछ एक्सपेरिमेंट्स करने को कहा जाएगा अपनी सांस के ऊपर और इमोशंस के ऊपर, और वो नोट डाउन करना होगा. एंड यू विल हैव टू नोट डाउन व्हाट एवर वाज आस्क्ड टू एक्सपेरिमेंट. देन सेकंड, यू विल बी राइटिंग अबाउट ऑल योर हेल्थ इश्यूज इन दिस फॉर्म. दूसरा, आप अपनी प्रॉब्लम्स, जितने भी हेल्थ इश्यूज हैं, उसके बारे में इस फॉर्म में लिखेंगे. थर्डली, यू विल बी अपलोडिंग अ सेल्फी फोटोग्राफ शोल्डर एंड अबाउट in which the face should be very clear, but there have to be no specs on the eyes, and in case of ladies, no makeup also. तीसरी जो चीज होगी, उस आपको एक सेल्फी फोटो अपलोड करनी होगी जिसमें चेहरा बहुत ही क्लियरली दिखता हो, साफ दिखता हो, लेकिन आंखों पर चश्मा ना हो, और लेडीज के केस में कोई मेकअप भी ना हो. तो ये तीनों चीज जब स्वामी जी के पास पहुंचती हैं, तो वो पता कर पाते हैं कि आपके शरीर में कौन सी फोर्सेस वीक हो गई हैं. अगर आपने वीडियो में ध्यान से सुना हो स्वामी जी को, वो 84 फोर्सेस की बात करते हैं. स्वामी जी टॉक्स अबाउट 84 फोर्सेस इन द वीडियो वी जस्ट प्लेड. सो विच फोर्स हैज बिकम वीक आउट ऑफ दीज 84 फोर्सेस, दैट ही इज एबल टू फाइंड आउट, एंड बेस्ड ऑन दैट योर थेरेपी विल बी कस्टमाइज, विच आई टॉक अबाउट इन द लेटर पॉइंट्स. सो दिस इज प्राण शक्ति डायग्नोसिस फॉर रूट कॉज डिटर्मिनेशन. Then there'll be weekly one main class of 60 to 90 minutes. Why 60 to 90? 60 is the actual duration. Then the mentors take questions and doubts are cleared after the class. So another 20, 30 minutes goes into answering questions. So that's why 60 to 90. Weekly one practice class will be there of 60 to 90 minutes. Online course access for 6 months will be given. Like I said earlier, that all the classes are recorded and uploaded to your course dash. जैसा कि मैंने बताया था थोड़ी देर पहले कि आप सभी क्लासेस रिकॉर्ड की जाती हैं और अपलोड कर दी जाएंगी. ये इन रिकॉर्डिंग को एक्सेस करने के लिए, इन रिकॉर्डिंग को देखने के लिए आपको लॉगिन आईडी और पासवर्ड मिलता है जो 6 महीने तक आपके पास रहेगा, और 6 महीने में आप आसानी से सभी क्रियाएं सीख जाएंगे. ये तो डेली करेंगे तो 2-3 महीने में ही आप सब कुछ सीख जाते हैं. देन वीडियोज ऑफ ऑल क्रियाज डन इन द क्लास. Now this is different from the last point. The last point was about the class recording, the whole duration 90 minutes. But these videos will be of each kriya separately. Small small videos will be there. So some kriya video may take 5 minutes to watch, some may take 20 minutes, 15 minutes. You don't have to watch the whole 90 minutes of class recording. Just watch that particular video of that kriya you'll understand and save time also. Then there'll be written instructions in English and Hindi. Hindi English दोनों में लिखित निर्देश आपको मिलेंगे, जिसको आप डाउनलोड करके प्रिंट भी ले सकते हैं. प्राइवेट व्हाट्सएप ग्रुप टू आस्क योर डाउट्स एंड क्वेश्चन 6 days a week. दिस इज वेयर यू विल बी आस्किंग अबाउट योर डाउट्स एंड क्वेश्चन 6 days a week फ्रॉम 8 AM टिल 6 PM इन द इवनिंग. लाइक आई सेड दैट 2 days ऑफ द वीक यू विल बी लाइव विद अस विद मेंटर्स. The remaining days when you are practicing on your own, and if you have any doubt that time, this is the place that you'll be asking your doubts and questions in. जैसा कि मैंने बताया, 2 दिन आपकी क्लास रहेंगी, बाकी दिन आप खुद प्रैक्टिस करेंगे, और उस समय आपको अगर कोई डाउट आता है, कोई सवाल आपके मन में आता है, तो इस व्हाट्सएप ग्रुप में आपने पूछना है. अब हमारे मेंटर्स इसी ग्रुप में ऐड होते हैं, तो आपको वहीं पर गाइड करते हैं, डाउट्स क्लियर करते हैं, आपके सवालों का सभी सवालों का जवाब देते हैं. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारे प्रोग्राम का, क्लास व्हाट्सएप ग्रुप. देन इंडिविजुअल पार्टिसिपेंट प्रोग्रेस ट्रैकिंग एंड फीडबैक. एवरी वीक यू विल गेट अ फॉर्म एंड इन विच यू विल बी रिपोर्टिंग अबाउट योर प्रोग्रेस. इफ यू फाइंड दैट यू आर नॉट मेकिंग एनी प्रोग्रेस, देन वी ट्राई टू फाइंड आउट द रीजन एल्स एंड देन सॉर्ट इट आउट. दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. देन थेरेपी कस्टमाइजेशन फॉर ईच पार्टिसिपेंट इन द 10th week. In the first point, I talked about the Pran Shakti diagnosis for root cause determination. Based on that diagnosis, every participant's kriyas will be fine-tuned and customized based on their own system and their diagnosis.
एंड दिस इज डन इन द 10th वीक. सभी पार्टिसिपेंट्स की जो क्रियाएं होंगी वो 10वें हफ्ते में कस्टमाइज की जाएंगी, फाइन ट्यून की जाएंगी 10वें हफ्ते में. अब एक सवाल उठता है, 10वें हफ्ते में क्यों? अ क्वेश्चन अराइज हियर, व्हाई 10th वीक? इफ द डायग्नोसिस वर डन इन द 1st वीक, व्हाई द कस्टमाइजेशन इज डन इन द 10th वीक? देयर इज अ रीजन बिहाइंड इट, एक कारण है उसका. द बॉडी इज फर्स्ट प्रिपेयर टू रिसीव दिस कस्टमाइजेशन. सो व्हाट एग्जैक्टली हैपेंस इन द 9 वीक्स, 9 हफ्ते में क्या होता है? प्राइमरीली यू कैन अंडरस्टैंड बाय 3 थिंग्स. फर्स्ट, द वात पित्त एंड कफ ऑफ द बॉडी इज बैलेंस थ्रू कुंभक. सेकेंड, लाइक स्वामी जी टॉक्ट इन द वीडियो ऑल्सो, द 3 बेसिक अलाइनमेंट्स आर टेकन केयर ऑफ, द इनर थाइस, नेवल एंड द चेस्ट, इनका अलाइनमेंट होता है. थर्ड, यू आर टॉट कंट्रोल्ड एक्सहेलेशन, आपको कंट्रोल्ड एक्सहेलेशन सिखाया जाता है, बिकॉज दिस थेरेपी, कुंभक थेरेपी, इज बेस्ड ऑन कंट्रोल्ड एक्सहेलेशन. एंड दिस इज द रीजन दैट यू विल बी एडवाइज नॉट टू प्रैक्टिस एनी क्रिया दैट इन्वॉल्व फोर्स्ड एक्सहेलेशन. और इसी वजह से आपको मना किया जाएगा कि कोई भी ऐसी क्रिया ना करें जिसमें आपको बहुत जोर से सांस छोड़नी पड़ती है. जैसे कपालभाति एक क्रिया है, तो उसको 5-6 महीने के लिए आपको रोकना होता है. कुछ करने से नुकसान नहीं होता है साथ में अगर करते हैं तो, लेकिन जो आपको डिजायर्ड रिजल्ट है वो नहीं मिलता है. 5-6 महीने के बाद आप कर सकते हैं कपालभाति जैसी जो भी क्रियाएं हैं जिसमें फोर्सफुली एक्सटेंशन होता है. 10th एंड द लास्ट पॉइंट इज एक्स्ट्रा फ्री सपोर्ट फॉर 30 डेज आफ्टर द प्रोग्राम इज ओवर. ओनली प्रोग्राम विच ऑफर सपोर्ट आफ्टर इट्स ड्यूरेशन इज ओवर, आफ्टर द प्रोग्राम इज फिनिश्ड, एंड दैट टू अ फुल 30 डेज. ये हम क्यों करते हैं? वाई डू वी डू दिस? बिकॉज मैनी टाइम्स अ लॉट ऑफ पार्टिसिपेंट्स दे मिस अ लॉट ऑफ क्लासेस, मे बी ड्यू टू देयर ट्रेवल, मे बी ड्यू टू अ फंक्शन इन द फैमिली, समटाइम्स दे फॉल सिक. So you don't have to worry about it. You'll still get 30 days of active support. The WhatsApp group that I talked about, where you will get daily support, that will remain active for another 30 days. So 10 weeks into 7 days, 70 days, and then another 30 days. So 100 days support will be there on a daily basis. So what's the course fees? First, let's look at how much you may be already spending to just manage your disease with allopathy or physiotherapy. So that you understand, when I announce the fee, it will be so reasonable, so affordable that most of the people will be able to take advantage of this. If you take into account the doctor's fee, we may be paying about 6,000 to 12,000 every year. If you are into physiotherapy, another 12,000 to 30,000. Medicine may be costing another 15,000 to 30,000. If you total all of these, 33,000 to 72,000, you may already be spending just to maintain the disease that you're into. And we know the side effects of allopathic treatment, so we will not talk about here so much. ये जानना इसलिए जरूरी था because normally हम compare करते हैं, be it therapy, be it a product or anything. So that's why I shared these numbers. Program fee क्या है? जानते हैं. 14,500 for non-webinar participants. अब क्योंकि वेबिनार में एक साथ बहुत सारे लोग आते हैं, काफी लोग एनरोल करते हैं, तो वी जो एक ग्रुप में लोग आते हैं उसके लिए डिस्काउंट उनको पास ऑन किया जाता है. दैट्स व्हाई आई लाइक इन द बिगिनिंग आई सेड देयर इज अ स्पेशल वेबिनार प्राइसिंग. लेट अस सी व्हाट इज दैट. जस्ट 6,500 फॉर द कंप्लीट 10 पॉइंट्स आई टॉक्ड अबाउट, ऑल द 18 प्लस 2 एक्स्ट्रा क्लासेस, 20 क्लासेस, डेली सपोर्ट इन द व्हाट्सएप ग्रुप फॉर 100 डेज, अ फुल 100 डेज, क्लास रिकॉर्डिंग्स फॉर 6 मंथ्स, एवरीथिंग इज इंक्लूसिव. सो दिस हैज बीन मेड सो अफोर्डेबल दैट यू डोंट हैव टू थिंक सो मच. एंड देन हाउ टू एनरोल, फर्स्ट स्टेप इज टू पे द प्रोग्राम फी, आफ्टर दैट यू पोस्ट द पेमेंट रिसीप्ट इन द व्हाट्सएप ग्रुप. स्टेप 3 इज टू फिल द पार्टिसिपेंट ऑनबोर्डिंग फॉर्म दैट नेहा फ्रॉम आर टीम विल बी सेंडिंग यू. And step 4 is to join the class WhatsApp group, which I just talked about, where you will get daily support. And step 5 is to start attending classes to learn Ashtanga Chikitsa. Simple 5-step process. These are the payment methods. You can pay by any method that you feel comfortable with or you normally use. You can pay through debit card, credit card, net banking, GPay, Paytm, UPI, all these bank transfer. For international payments,
You can pay through a credit card or PayPal also. So what happens after the 70 days of program plus 30 days of extra support is over? 100 दिन के बाद फिर क्या होता है? After 100 days, you will be added to a Telegram group for life. इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि हम अपने पार्टिसिपेंट्स को प्रोग्राम खत्म होने के बाद भी नहीं छोड़ते हैं. We do not leave our participants even after the 100 days are over. Which means you'll remain connected with us. You'll be able to attend special Purnima celebration sessions every month that Swamiji conducts. एक meditation कराते हैं Swamiji after 9:30 PM. You'll be able to attend those. You can become a member of Avisa Kumbh Dhara. It's a special program. These are all free programs after you become a participant in the Ashtang Chikitsa program. And you'll be able to attend and host exclusive Avisa Kumbh Dhara events. Then you can join the Kumbhak Ambassador program also and promote Kumbhak if you get good results with Ashtang Chikitsa or Kumbhak therapy. And you can even become a Kumbhak mentor and help others with their ailments. So it's not like the most of the programs that you see that after the program is over, you'll be, you know, given a goodbye. But we do not do this here. This is a totally different kind of approach that we take by keeping all the participants with us. And this is the last slide of my presentation, and I'd like to talk about our super team, which will be at your service. And this super team title has been given to us by our participant because of the kind of support that they get. We have Rachna Srila Bhotra. She is the program director and the host of this webinar. Shalini Bhagwat. She is the class manager. She is responsible to take to assign batches to mentors and to participants, which batches to assign to whom. Then Ashwini Kumar. He is the manager IT. Neha Upadhyay, she is the enrollment in charge. She is the person you will be talking to the most before you start your classes. Then there's a list of mentors that we have. Ranjana, Soni, Aruna, Neena, Meera, Sushma, Manvi, Surya Pratap, Vibha. Lot of mentors are there. Why we need so much many mentors? Because it's an online program. So online program mein cheeze thodi alag hoti hai. So we need to pay attention to each and every participant. That's why we need such a big team of mentors. Then WhatsApp admin, Anil Chauhan, that's me. I'll be answering all your questions in the WhatsApp group. Soon at 7:30, Swamiji will be live with us to answer your question. But due to shortage of time, he may not be able to take up all the questions. So please do not worry at all if your question is not taken or answered. You put the same, your question in the WhatsApp group and we'll make sure that each question is answered. Then in the technical, we have Himanshu Reddy. He's the person who will be uploading all the class recordings. He's the person who will be helping you with your app installation. If your video is not playing, he's the person who will be helping you out. Then we have four members in the personal support team. Who are these members? Anita, Ankana, Kavita, Usha. You'll get a call from any of them during your program. Why a call is given? They try to find out, they'll be talking to you on the phone and inquiring how your program is going on, if you're facing any problem or not, if you're able to understand or not. So proper care is taken, and that's why you'll be able to complete this program and take advantage of this unique, unique therapy. And with this, I come to the end of my presentation. Thank you and Namaskar. And I hand over the webinar back. Thank you so much, Anilji, for sharing the program details with our esteemed participants. And now I would like to invite Dr. Gururaj Kulkarni, ex-professor of medicine, MBBS, MD, FICA, and served in the various medical colleges. And we are really honored to invite Dr. Gururaj Kulkarni to please share his journey of Ashtang Chikitsa. Thank you so much, Dr. Gururaj. I'll just put you on spotlight. Namaskar, sir.
हाँ नमस्कार जी, कैन आई स्टार्ट? थैंक यू सर. यस सर, थैंक या यू सो मच वंस अगेन फॉर जॉइनिंग अस. थैंक यू मैडम, इट्स माय प्लेजर फॉर शेयरिंग व्हाट एवर आई कैन अंडरस्टैंड अबाउट द कुंभक थेरेपी एंड आई एम थैंकफुल टू दिस अष्टांग चिकित्सा फोक्स एंड आईविसा हीलिंग. टुडे आई एम गोइंग टू ब्रीफ यू अबाउट सम बेसिक अंडरस्टैंडिंग of Kumbhak therapy. I'm only going to speak on the science aspect of it, not the yoga or the philosophy of Kumbhak or pranayam. See, we all of us know that we inhale the atmospheric air into the lungs. This atmospheric air contains oxygen, carbon dioxide, nitrogen, helium, water vapor, and so many other gases. But we are not bothered about the other things. We are bothered about two important gases which are very, very essential for our body functioning. Those are the oxygen, which is very, very important for the survival of all the organs in our body, and the carbon dioxide, which also plays some important minor role in our physiology of respiration. Now, as far as the physiology is there, we know that oxygen is needed for proper functioning of the organs in our body. When we take air, the oxygen moves in along with the air itself, where it contains the oxygen. And when it goes inside, the oxygen is dissolved in the blood. And the blood, where it comes from, heart is pumping the blood into the lungs. And lungs takes up the oxygen. And via the heart, this is pumped out to the different organs. That is how all the organs in our body functions. This is very, very important. Now, when we understand simple basic thing is that we have two phases of respiration. One phase is the inspiration or inhalation. The second phase is expiration or exhalation. Now, right from our birth, we keep on inhaling and exhaling the air. This occurs automatically. There is no control of anything. It starts from the birth till the death. This is all we know about the respirations. Now, oxygen, when it enters, it dissolves, get dissolved in the blood and supplied to the organs. Organs, they function properly. Because of any reason, whether some defect in the chest, some defect in the oxygenation, some defect in the lungs, or there is some defect in the breathing pattern, which alters because of the disease or illness, there won't be proper oxygenation of the organs, and hence the organ suffers and we all get the disease or the ailment, whatever we know of. Now, what is a kumbhak? Kumbhak is nothing but holding the breath. So there are two ways of holding the breath. Immediately after inhalation, we hold our breath. That is what is called as antrik kumbhak. And when we exhale the air from the lungs, we may also hold some of the air, that is bahir kumbhak. That is called the expiration kumbhak. So we can hold our breath in two. And let me tell you why we hold the breath sometimes is when we are not able to perform the good functions of the lungs, we switch on to the kumbhak at times. Kumbhak helps in various ways. Now, what is the mechanics of respiration? For the air to enter our lungs, we need a good muscles. What are the muscles which helps in the respiratory mechanics? The most important is the chest muscles. The chest muscles are of two types. One is intrinsic and extrinsic, intercostal muscles. They are intersecting with the costal cartilage and the ribs that we have on the chest. So when they contract, we inhale the air. When they relax, we exhale the air out. Other than the chest muscles, there is very, very important organ, another big muscle which takes part in respiration actively, that is the diaphragm. Other than the diaphragm and the intercostal muscles, the neck muscles like scalene and other muscles also take part in active inspiration and expiration. All these muscles have to be coordinated properly.
then only the functioning of the lung and the oxygenation of organ takes place. Now it is a continuous phenomenon. There is no question of Kumbhak or something like that. There's inspiration, then little pause, then expiration. It automatically starts. There is no Kumbhak in between. But we manually do it, the Kumbhak, that there is a retention of air inside the lungs. Now, lungs, as we know scientifically, that the lungs have got different lobes. Lungs have got the bronchus, the division of bronchus, and air sacs, alveoli. So these are the small parts of the lungs. And this is aerated always. But not all the parts of the lungs are equally aerated. There are certain parts of the lungs, like in the upper lobe and some in the lower lobe and posterior lobe of the lungs, the lung is not aerated. That means the air is there, but there is no oxygen. Then it becomes a dead space. It's called a dead space. Now, physiologically, we have a total lung capacity. That means what a volume of air that lung can hold, the total lung capacity. It is called total lung capacity, which comes to about 8 liters or so, 6 to 8 liters. But we are not taking 6 to 8 liters in each inspiration. We are taking about 4 to 6 liters. The rest all volume is in the dead space where there is no aeration. If there is aeration also, there may not be a blood supply. So hence, there is no exchange of oxygen and carbon dioxide across the lung tissue. This is very, very, very important to be noted. Now, we all know the chest muscles, but many of us, we don't know about the diaphragmatic muscles. Majority of the people, they do this respiration through the intercostal muscles and the neck muscles. The diaphragm muscles are also very important, and the health of a person is equal to the diaphragm. The diaphragm is nothing but a thick muscular partition in between the chest and the abdomen. So it moves up and down. When you inhale, then what happens? The diaphragm comes down and there is a pressure in the abdomen. When we exhale, the diaphragm comes up. Automatically, air is sucked. When we inhale, there are two things occurring physiologically. One is air is sucked in. That means oxygen is getting in. And when you exhale, the diaphragm comes out. The air is ejected out. That is the expiration. Now, other part of that is also very interesting is when the diaphragm moves and up, when the air is sucked, there is also blood is sucked from the lower limbs. When the diaphragm goes up, the blood, which is very in a large volume in the lower limbs, is sucked in. During inspiration, it is just sucked in. During expiration, there is a blood supply. And most of the heart muscles also get blood supply during expiration. That's very, very important. So the muscles has to work continuously right from birth till death. That is what is called as a health. But sometimes, because of various reasons, we get into a problem because of the disease, chronic disease or acute disease or acute illness, we get into a respiratory problem causing inefficiency in oxygenation of lungs and oxygenation of organs indirectly. So as I told you, vital capacity is 4 to 6. About 1 to 2 liters of the space is dead where there is no variation at all. There is no aeration. There may not be a blood supply. There is no exchange of the gases. The Kumbhak is, there are, as I explained to you, there are two types of Kumbhak, inspiratory and expiratory. That is, inspiratory is Antrik Kumbhak and expiratory is Bahari Kumbhak. When we withhold the breath, what is the meaning of a Kumbhak? Kumbhak is nothing but a pot filled with air. When we hold our breathing in inspiration, there is a lot of air which is there available for gaseous exchange in the lungs. Otherwise, it shortly stays and comes out during expiration. So manually, we have to practice this Kumbhak. There are so many types of Kumbhaks. I don't want to go into the details. During this, what happens? There is a sufficient time for exchange of gases. The gases exchange are oxygen gets into the blood. The carbon dioxide waste is a toxic thing which comes out of the blood into the lungs and we expel it out during expiration. Now, I also told you it is not only the oxygen but the carbon dioxide also. When there is a Kumbhak,
when we are holding the breath during expiration or inspiration, what happens? There is sufficient time for exchange. Oxygen gets into the blood, carbon dioxide gets into the lung. But this carbon dioxide retention in the blood itself causes vasodilatation. That means blood vessels are dilated, especially in the brain. So the brain starts functioning. And carbon dioxide is a best stimulus for the inspiration and expiration. It doesn't mean that more carbon dioxide will be much, much better. It is not like that. But minimum amount of carbon dioxide has to be there for a proper respiration also. It is not only the oxygen itself. So that is very important. The function of respiration is purifying oxygen. That is, carbon dioxide is out and oxygen is inside. Now, during Kumbhak, what happens? It manually, you manipulate. Either you hold the breath during inspiration or you hold during the expiration. During this, what happens? The organ functions properly because of rich oxygenation. There is plenty of time for exchange of gases. And there are various elements which can be cured by this Kumbhak therapy. There are various Kumbhak therapies which I am not going to detail. Swamiji will be able to brief you. And what are the things, which are the benefits of Kumbhak therapy? The benefits is, it helps to alleviate the symptoms of some of the chronic disease. I never said cure. It alleviates the symptoms. It helps in the process of healing of certain diseases. What are the diseases? Chronic ailments. Chronic ailments are such as the chronic bronchial asthma, hypertension, diabetes, what is called as a sugar, high sugar. It improves the immunity and it improves the sleep quality. That's very, very important. It also helps in some mental disorders like anxiety and depression. This is very important. Not only it improves the immunity, but in so many mental diseases, it helps to reduce the symptoms of anxiety and depression. It improves the sleep quality. And most important is, it improves the endocrine functions of the body. So many endocrine functions are there, like for thyroid, adrenaline, and the pancreas, islet of Langerhans, and many more things, they help it in when we do a Kumbhak therapy. It also helps in digestion, because I told you, when you take deep inhalation and hold it, that is inspiratory Kumbhak, it causes a pressure on the abdomen. The pressure itself is like a massage. As we do external massage for our body muscles, when you do the internal massage through Kumbhak, what happens? The blood flow to that organ becomes more and it gets more oxygen supply so that it can function much, much better way. Efficiency of an organ increases. But we also know that dead space. Dead space contains not utilized air. So when we get into Kumbhak, the dead space is also reduced so that 90 to 99% of the lung tissue gets oxygenated, aerated. That's very important. And it purifies the dead space so that you get a more oxygen. Your vital capacity increases. Your performance will increase. This is very important. Other than that, it helps the person to calm down. See what happens. When we are getting into a stress, that's a very important thing. There are some of these. Yes? Sorry to interrupt, Dr. Gururaj. Actually, yes, Swamiji has joined in. So we would, it was a very informative session. Thank you. And thank I'm you. Sure the participants would like to know more. But due to shortage of time, we'll have to. No problem. No problem. Apologies no problem. Thank for you the very same, much. Doctor. Okay. Thank you. Thank you. Nene, thank you. Thank you very much. Okay. Yeah. So, Swamiji has joined in. So, we will just take up the question and answer. Namaste, Swamiji. Good evening. Yes. So now we will be taking up the questions one by one. Uh,
Monica ma'am talks about anal fissures, hemorrhoids, disc bulge, inflammation, fibromyalgia. Okay. People are getting into a lot of problems, isn't it? Now, there are three ways how to come out of any kind of disease. Please understand it. There are three ways in which you can come out of any disease. And first of all, your body only treats your disease, nobody else. मेडिसिन कैन नॉट ट्रीट अ डिजीज. दवाई से आप बीमारी ठीक नहीं कर सकते. तो बीमारी को ठीक करने के तीन तरीके, देयर आर थ्री वेज इन विच यू कैन कम आउट ऑफ डिजीज. वन इज यूजिंग सम मेडिसिन फ्रॉम आउटसाइड. बाहर से कोई दवाई लेके कर सकते हैं, विच इज द वीकेस्ट वे ऑफ ट्रीटिंग योर बॉडी. सबसे कमजोर पक्ष है. द सेकेंड थिंग इज द सेकेंड वे ऑफ ट्रीटमेंट इज बाय मैनिपुलेटिंग द थर्मल आर्किटेक्चर ऑफ योर बॉडी. आपके जो टेम्परेचर होता है ना शरीर का, उसका जो मैप है, उसको अगर आप चेंज कर सके तो आप एक डिजीज को ट्रीट कर सकते हैं. जो कि आप पुराने टाइम पे देखते थे, बुखार होता था तो सिर गर्म और पांव ठंडा हो जाता था. तो पांव गर्म और सिर को ठंडा कर देंगे तो बुखार चला जाएगा. इसी तरीके से और भी अग्निकर्म, देर इज अ ब्रांच इन आयुर्वेद कॉल्ड एस अग्निकर्म. नाउ अग्निकर्म इज डन फ्रॉम आउटसाइड, यू कैन डू इट फ्रॉम इनसाइड ऑल्सो. देर आर सर्टन बुद्धिस्ट कल्ट जिसमें कि दे वुड ऑल्टर द बॉडीज टेम्परेचर. देर वर ऑब्वियसली सम योग योगी कल्ट. नाउ द थर्ड फैक्टर विच इज द सेकेंड पावरफुल थिंग, द मोस्ट पावरफुल एस्पेक्ट इज मैनिपुलेटिंग द प्रेशर आर्किटेक्चर ऑफ योर बॉडी. आपके शरीर का प्रेशर का मैप अगर आप चेंज कर सके तो आप अपने शरीर को ठीक कर सकते, बिकॉज एवरीथिंग फंक्शंस इन अ प्रेशर ग्रेडियंट. अच्छा, ये शब्दावली तो मैं बहुत बोल रहा हूं, मगर ये क्या आपको समझ में आएगा? ये दिस इज देयर इज अ डाउट. सो आयुर्वेदा सेज वात पित्त कफ. वात इज स्ट्रॉन्गेस्ट, पित्त इज सेकेंड नंबर, सेकेंड पावरफुल, कफ इज थर्ड पावरफुल. सो 80 काइंड्स ऑफ डिजीज हैपन्स बिकॉज ऑफ वात, 40 बिकॉज ऑफ पित्त, 20 बिकॉज ऑफ कफ. टाइप्स आई एम सेइंग, टाइप्स बता रहा हूं. तो वात इज प्रेशर, पित्त इज टेम्परेचर, कफ इज मटेरियल. तो आप दवाई से अपने आप को ठीक करना चाहते हैं तो सबसे कमजोर क्या है? कफ. सो योर ट्रीटमेंट विल नॉट बी प्रॉपर. एंड नाउ आई विल गिव यू प्रूफ. प्रूफ देते हैं. इन 100 ईयर्स हाउ मेनी डायबिटिक पीपल हैव कम आउट ऑफ डायबिटीज बाय टेकिंग मेडिसिन? इन 100 ईयर्स हाउ मेनी पीपल हैव कम आउट ऑफ ब्लड प्रेशर एंड हार्ट डिजीज बाय टेकिंग मेडिसिन? इन 100 ईयर्स रूमेटाइड आर्थराइटिस, ऑस्टियो आर्थराइटिस, कितने लोग ठीक हो गए हैं दवाई लेकर? एक भी नहीं है, नॉट इवन सिंगल. सो आप किससे ठीक करना चाहते हैं? दवाई से. वो सबसे वीक तरीका. अगर आपकी छोटी मोटी प्रॉब्लम होगी तो फिर बॉडी देख लेगा, उसको ठीक कर लेगा, और नाम दवाई का आएगा, है ना? नाम दवाई पे आ जाएगा, मगर दवाई एक भी प्रॉब्लम ठीक नहीं करती आप. अच्छा, प्रेशर से क्या होता है? आपके शरीर का कोई भी कार्यकलाप होता है, इट इज नॉट जस्ट योर लंग्स. हम लंग्स की बात केवल नहीं कर रहे. लिवर फंक्शंस इन प्रेशर, हार्ट फंक्शंस इन प्रेशर, किडनी फंक्शन फंक्शंस इन प्रेशर ग्रेडियंट. तो प्रेशर आर्किटेक्चर जो है सबसे मूल है कोई भी कामकाज में. जैसे ही वो ठीक करेंगे आप, क्योंकि हम प्रेशर क्रिएट कर रहे हैं अलग अलग फॉर्मूले से. व्हाट इज कुंभक? मैनिपुलेटिंग द प्रेशर आर्किटेक्चर ऑफ द बॉडी थ्रू फॉर्मूले, डिफरेंट फॉर्मूले. वो फॉर्मूला आपको डायग्नोस करके दिया जाएगा. प्लीज अंडरस्टैंड, आपको जो आज तक पढ़ाया गया है वो सब कुछ नहीं है. बाय वॉट एवर रिसर्च वी हैव डन इन ह्यूमन बॉडी, वी नो ओनली 1% ऑफ ह्यूमन बॉडी, 1%. और यू टर्न लेने में तो आज का साइंस बहुत माहिर है. अभी कोलेस्ट्रॉल का यू टर्न ले लिया ना 40 साल के बाद में, 40 साल के बाद में दे स्टार्टेड सेइंग कोलेस्ट्रॉल इज नॉट इविल, गलत नहीं है. तो 40 साल जो आपने दवाई खाई उससे तो कितने क्रॉनिक डिजीज हो गए लोगों को, उसकी जिम्मेदारी कौन लेगा? तो क्यों हुआ है आपको ये? मल्टीपल प्रॉब्लम्स में क्यों आ गए? दैट इज वॉट वी डायग्नोज. वी बेसिकली डायग्नोज द प्रेशर आर्किटेक्चर, क्योंकि सबसे पावरफुल क्या है? प्रेशर मैप आपके शरीर का जानना. उससे हमें पता लग जाता है कि कौन सा ऑर्गन काम ठीक से नहीं कर रहा.
Just by understanding the pressure, by doing a little experiment on the breath, we can understand kidney is not functioning well, liver is not functioning. ठीक है, तो वो करके फिर what is the weaker aspect, how your pressure architecture has got deviated, आपका प्रेशर मैप कैसे खराब हुआ है वो हम समझते हैं और आपको फॉर्मूलेस देते हैं, राइट? सो कुंभक इज बेसिकली द फंक्शनल मोडालिटी ऑफ ह्यूमन बींग. काम कैसे करता है ह्यूमन बॉडी या फिर नेचर, वो कुंभक के थ्रू ही काम करता है. इट इज नॉट जस्ट ब्रेथ होल, बट वेन एवर यू फंक्शन यू होल्ड योर बॉडी इन अ पर्टिकुलर वे, यू होल्ड योर फोकस. सो दैट इज ऑल्सो पार्ट ऑफ कुंभक. क्योंकि इसको कॉम्प्लेक्स हम नहीं बनाना चाहते, तो वी आर सिंप्लीफाइंग इट बाई सेइंग फॉर्मूला प्रेशर होल्ड. नो, इट इज नॉट दैट ओनली. ठीक है, नेचर में भी प्रेशर से ही काम होता है. हाउ रेन हैपन्स, फ्रॉम हाई प्रेशर टू लो प्रेशर क्लाउड गोज एंड पोर्स डाउन. यही है ना आपका वॉटर साइकिल, बचपन में पढ़ा हुआ. तो ये एक ऐसा साइंस है जिसको अभी एक्सप्लोर और भी करना है, बिकॉज दिस इज द मोस्ट पावरफुल ट्रीटमेंट विच विल बी अवेलेबल टू ह्यूमैनिटी. वी आर वर्किंग टुवर्ड्स दैट. मेरे साथ में बहुत सारे साइंटिस्ट काम कर रहे हैं, बट दे ऑल्सो आर ट्रेन्ड इन टू सम अदर काइंड ऑफ अ थिंग. तो अभी भी उनको समझने में बहुत टाइम लगेगा. इवन वी वर्क फॉर 100 ईयर्स इन टू दिस कुंभक फील्ड, इट विल बी वेरी लेस. तो आपको क्या करना है ये मल्टीपल प्रॉब्लम्स के लिए, ये ठीक हो सकता है मगर शरीर ठीक करेगा. कैसे ठीक करेगा? उस वो प्रॉब्लम कैसे हुआ, उसका कोई एस्पेक्ट, कोई स्ट्रेंथ खराब हो गया, कोई फोर्स वीक हो गया, उसको हम कुंभक से बढ़ा के उसको ठीक करते हैं. आपको डायग्नोस करेंगे और कस्टमाइज करेंगे इन सब प्रॉब्लम्स के लिए. सो इट इज अ कस्टमाइज थिंग, आपके शरीर के हिसाब से कस्टमाइजेशन होगा. ये सारी चीजें आराम से ठीक होती हैं, कोई बड़ी चीज नहीं है. बट इफ यू लुक फ्रॉम अ मेडिसिनल पॉइंट ऑफ व्यू, दवाई से ठीक हो, नहीं दवाई से ठीक नहीं हो. नेक्स्ट क्वेश्चन. ओके, द नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम रूजी मैम. माय डिजीज इज न्यूरोमायलाइटिस ऑप्टिका ऑटोइम्यून. देखो, ऑटोइम्यून जब भी हम कहते हैं, इज ऑटोइम्यून डिसऑर्डर ट्रीटेबल? क्या ऑटोइम्यून डिजीज को ट्रीट किया जा सकता है? 100% यस, बट नॉट थ्रू मेडिसिन. दोबारा से कहानी वहीं पे आ जाती है, दवाई से इसको ठीक नहीं कर सकते. सो व्हाट इज ऑटो इम्यून डिसऑर्डर? योर इम्यून द इम्यून रिस्पॉन्स ऑफ द बॉडी हैज गॉट डिबेटेड. देखिए, ये सब ना मैं इतना कॉलेज की पढ़ाई आपको मैं करवाऊंगा यहां पे ना, यूनिवर्सिटी की पढ़ाई, तो आप ठीक नहीं होंगे. वॉट एवर नॉलेज यू गेन, कहीं से भी किताब पढ़ के आ जाओ जी, आप ठीक नहीं होंगे. सिंपल सी बात है, शरीर पे काम करेंगे जिससे उसके स्ट्रेंथ रिवर्स करेंगे, जिससे उसके फोर्सेस एंड फैक्टर्स ठीक करेंगे, प्रेशर आर्किटेक्चर ठीक करेंगे, आप ठीक हो जाएंगे. सो इम्यून डिविएशन क्यों हो रहा है? बिकॉज हमने पूरा का पूरा एनवायरमेंट बदल दिया. योर बॉडी इज नॉट डिजाइन फॉर मेडिसिन, बट वी स्टार्ट टेकिंग मेडिसिन फ्रॉम चाइल्डहुड, बचपन से दवाइयां लेने लग गए. तो मेटाबॉलिक सप्रेशन हो रहा है आज के टाइम पे पूरी दुनिया में. सबसे ज्यादा बीमारियां कौन सी हैं? सबसे ज्यादा बीमारियां कौन सी हैं? डायबिटीज, ब्लड प्रेशर, थायराइड, एंड ऑटो इम्यून डिसऑर्डर का भी एक पक्ष है, कैंसर. तो इससे इससे क्या हो रहा है? मेटाबॉलिक सप्रेशन के कारण होता है. तो जो आप दवाई खाते हैं उससे मेटाबॉलिक सप्रेशन होता है. तो इम्यून बढ़ता है, मेटाबॉलिक सप्रेशन होगा तो इम्यून रिस्पॉन्स बढ़ेगा. जैसे ही आपका बॉडी रिस्क में आएगा ना, इम्यूनिटी बढ़ जाएगी. और मेटाबॉलिक सप्रेशन अगर हो गया, बार इम्यूनिटी अगर आप उठ ही रहे, हमेशा नीचे नहीं आ पाए, मेटाबॉलिक स्ट्रेंथ ऊपर नहीं जाएगी या मेटाबॉलिज्म ऊपर नहीं जाएगा आपका, तो ये ज्यादा रिस्क क्रिएट करने से, बिकॉज वी आर टेकिंग मेडिसिन, द एनवायरमेंट इज डिविएटेड, द फूड इज डिविएटेड, सो बॉडी थिंक्स कि हम रिस्क की जगह पे आ गए, तो वह इम्यून रिस्पॉन्स बढ़ा हुआ रहता है. दिस इज कॉल्ड एज ऑटो इम्यून डिसऑर्डर. तो जैसे ही आप टॉलरेंस बिल्ड कर देंगे, द मोमेंट यू बिल्ड टॉलरेंस टू द न्यूअर काइंड ऑफ एन एनवायरमेंट एंड फूड एंड मेडिसिन, व्हाट विल हैपन? सबसे पहली चीज क्या होगी कि इम्यून रिस्पॉन्स कम हो जाता है. द मोमेंट इम्यून रिस्पॉन्स गोज डाउन, द मेटाबॉलिक रिस्पॉन्स गोज अप. आपका मेटाबॉलिज्म बढ़ेगा ही बढ़ेगा, गारंटीड. तो
क्या डायबिटीज ठीक हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है, 100% हो सकती है। थायराइड हो सकता है, ऑस्टियोआर्थराइटिस हो सकता है, रिमेटॉइड आर्थराइटिस हो सकता है, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर, कोई भी न्यूरोमस्कुलोस्केलेटल प्रॉब्लम में अगर डिजेनरेटिव डिजीज है, यानी मसल जो है वो या तो हार्ड हो गए हैं, है ना, या मसल्स जो है बिल्ड नहीं हो पा रहे, मसल लॉस हो रहा है, न्यूरो डिजेनरेशन हो, न्यूरोपैथी जिसको कहते हैं, न्यूरो डिजेनरेशन हो गया, ठीक है ना, बोन डेंसिटी का कम हो जाना है, या फिर जॉइंट्स पे इन्फ्लेमेशन इन्फ्लेमेशन होना है। ये सारी चीजें मेटाबॉलिज्म से जुड़ी हुई है, इम्यून रिस्पॉन्स के साथ में जुड़ी हुई। देर आर सर्टन केसेस ऑल्सो विच इज कनेक्टेड टू एलर्जिक सिचुएशन। तो अपना टॉलरेंस बढ़ाएंगे, टॉलरेंस कैसे बढ़ा सकते हैं बॉडी का? देर इज नो अदर वे बट कुंभक। कुंभक से आप टॉलरेंस बढ़ाते हैं। 10 किलो उठाइए, कैसे उठाएंगे? सांस रोक के। 20 किलो उठाना है तो सांस रोकने की क्षमता ज्यादा होनी चाहिए। तो टॉलरेट कैसे करेंगे ज्यादा? जब आपकी सांस रोकने की क्षमता ज्यादा होगी तो बॉडी इज एबल टू टॉलरेट वेरियस थिंग्स मोर इजिली। जैसे ही बॉडी का टॉलरेंस बढ़ेगा, आप देखेंगे ऑटो इम्यून डिसऑर्डर डिप डाउन कर जाएगा, मेटाबॉलिज्म ऊपर आएगा, एंड मेनी मेनी फैक्टर्स इन योर बॉडी विल गेट करेक्टेड, वो ठीक होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन। Anybody from the participants who would like to ask their question? Swami ji, can you hear me, please? Yes. Actually, I have been diagnosed with a cyst, which the tapeworm, it has gone into my brain. So, is there any exercise which I can do, any kumbhak which I can do for the brain? सी, फर्स्ट ऑफ ऑल आपको पहले समझना है कि टेप वर्म या कोई सा भी वर्म और बैक्टीरिया और वायरस, ठीक है ना, कोई भी ऐसी चीज है, वो आपके बॉडी में खत्म कैसे होगी? हाउ विल इट डाई? डू यू नो एनी आंसर? क्या आपको मालूम है कोई आंसर No, उसका? actually, I have been told to take steroids, so I have just been diagnosed with नो this नो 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 problem. नहीं, यूज योर कॉमन सेंस, बिकॉज सी मेडिकली वी आर नॉट एबल टू ट्रीट मोस्ट ऑफ द डिजीज। तो उनकी बात अगर आप मानेंगे तो अपना शरीर खराब करेंगे, तो वो छोड़िए, कॉमन सेंस की बात करते हैं। द मोमेंट देर इज एन इन्फेक्शन इन द बॉडी और देर इज एन इन्फेस्टेशन इन द बॉडी, आपका शरीर करता क्या है? वायरल तो हुआ हाँ होगा ना वायरल सबको तो यहाँ है. पे, वायरल तो हुआ होगा हाँ ना, वायरल या फिर जी कोई जी इन्फेक्शन होता है तो शरीर में होता क्या है पहले? सबसे फॉरी द फर्स्ट थिंग दैट हैपन्स, फीवर होता है। प्लीज अंडरस्टैंड, आप लोग सब समझदार लोग हैं, आप लोग अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करें और आपको पता चलेगा मुझे करना क्या है। तो जब भी आपका टेम्परेचर 5 डिग्री राइज होगा, वो इन्फेक्शन खत्म हो जाएगा, मगर ओके जैसे ही आपका टेम्परेचर बढ़ता है आप पैरासिटामोल खा लेते हो, ओके तो आप शरीर को ठीक ही नहीं करने देते उस इंफेक्शन को। अगर ये बार बार हम बॉडी का टेम्परेचर, तभी मैंने बताया टेम्परेचर का जो मैप है आपका शरीर का, जो शरीर को करना चाहिए वो हमने दवाई खा खा के खराब कर दिया है। तो अगर फीवर को हम इमीडिएटली कम नहीं करें, उसको होने दे, रहने दे कुछ समय, तो वो तो वैसे ही खत्म हो जाएगा। बट द थिंग इज, अब हम रहने नहीं दे, स्टीरॉयड खा के तो आपकी इम्यूनिटी और खत्म हो जाएगी, आपको तो और 50 बीमारियां लग जाएंगी, क्योंकि इम्यूनिटी अगर शरीर का कमजोर हो गया तो उसका इन्फेक्शन का कहते हैं ना कि चांसेस बढ़ जाएंगे आपके बॉडी में। अब जरा ध्यान से जी सुनिए, जरा ध्यान से सुन, क्या आप अपने शरीर का टेम्परेचर बिना मूवमेंट के बढ़ा सकते हैं? इंटरनल टेम्परेचर क्या बढ़ा सकते हैं? बाय ईटिंग हॉट थिंग बाय ईटिंग हॉट थिंग्स आपका शरीर का टेम्परेचर कम करेगा वो। अगर आप बाहर से आग देंगे तो शरीर टेम्परेचर अपना कम करेगा, गर्म चीज के लिए थोड़ी सी देर के लिए बढ़ाएगा, मगर फिर वो और कम कर देगा और डिप डाउन कर देगा बिना खाए, क्योंकि एक्सटर्नल चीज को इस्तेमाल करके अगर शरीर को ठीक करना चाह रहे हैं तो दैट इज द वीकेस्ट एस्पेक्ट। अभी बताया मैंने कि बाहर से कुछ खा के अगर अपने शरीर को ठीक करना चाह रहे हैं तो सबसे कमजोर तरीका है वो, आपका बॉडी उसको फट से न्यूट्रलाइज कर देता।
देखिए, अगर आप सांस रोकें थोड़ी देर तक अपनी कैपेसिटी से, विद इन 10 मिनट्स यू विल सी यू विल बी स्वेटिंग, आप गर आप पसीना आने लग जाएगा. सो व्हाट वी हैव सीन इज बाय डूइंग कुंभक द इन्फेक्शन इन द बॉडी इट जस्ट गोज डाउन ड्रास्टिकली, एकदम से कम होने के उसके चांस हो जाते हैं. दूसरी बात, जब भी आप कुछ खाते हैं, आपके ब्रेन का ना एक ब्लड ब्रेन बैरियर कहते हैं, BBB, ब्लड ब्रेन बैरियर होता है. ब्रेन में कोई भी चीज आपका शरीर नहीं जाने देता, इसीलिए ब्रेन के अंदर को ठीक करना दवाई से बहुत मुश्किल है. तो क्या करेंगे, इंटरनल, क्योंकि कुंभक जो है शरीर का ही मैकेनिक्स है, शरीर उसको अपने से अलग नहीं समझता. तो कुंभक करने से एक चीज आपको देखने को मिलेगा कि इंटरनल इन्फेक्शन को हम ड्रास्टिकली या इन्फेस्टेशन को हम कम कर सकते हैं, ठीक है ना. तो ये एक तरीका है, कुंभक करेंगे तो ये आपका जो अगर कह रहे हैं टेप वर्म है, किसी भी तरीके का वर्म, चाहे बैक्टीरिया हो चाहे वायरस हो, उसको हम उसके चांसेस ऑफ गेटिंग इनटू योर बॉडी उसको कम किया जा सकता है इन फ्यूचर, और अभी अभी है तो उसको खत्म किया जा सकता है. एक तो चीज ये हो गई. दूसरी चीज ये कि स्टीरॉयड लास्ट ऑप्शन रखना चाहिए, स्टीरॉयड लास्ट ऑप्शन रखना चाहिए. स्टीरॉयड को कभी भी फ्रीक्वेंटली इस्तेमाल नहीं करें. एनीवेज, मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट इन्फेक्शन 15 से 20 साल के अंदर सबसे बड़ी प्रॉब्लम होगी दुनिया की. कोई भी दवाई ठीक नहीं कर पाएगी क्योंकि वी आर इनसेसेंटली यूजिंग एंटीबायोटिक्स, और शरीर एंटीबायोटिक से टॉलरेंस टॉलरेंस क्रिएट कर रहा है. तो अभी मेडिकल फ्रेटर्निटी में तो ये मालूम है कि 15-20 साल के अंदर तो बहुत खराब सिचुएशन आने वाली है. तो एंटीबायोटिक्स भी बहुत रेगुलेटेड वे में यूज करना चाहिए. स्टीरॉइड्स तो लास्ट ऑप्शन होना चाहिए, और वो भी शॉर्ट टर्म हमेशा यूज करना चाहिए. मगर एनी वे, इन एनी केस, अपने बॉडी को स्ट्रेंथन करना, उसकी फंक्शनैलिटी को इम्प्रूव करना तो सबकी जिम्मेदारी है ना, ये तो करना ही नहीं चाहिए. अगर सपोज करो स्टीरॉयड लेके या एंटीबायोटिक और स्टीरॉयड दोनों डाल के अगर हम इसको ठीक भी कर लेते हैं तो 6 महीने बाद वापस टेप वर्म आ जाएगा, उसका क्या करेंगे. तो उसके लिए तो आपको प्रिपेयर करना चाहिए अपने शरीर को. कुंभक वो तरीका है जिससे आपके फ्यूचर रिस्क खत्म हो जाते हैं, जिससे कि आप दोबारा से उसमें आने में जो है वो आप रोकथाम कर सकते हैं अपने शरीर में. क्योंकि शरीर की फंक्शनैलिटी अगर ठीक होगी तो शरीर खुद ही ठीक करता है अपने आप को. कोई चीज ठीक नहीं कर सकते इस बॉडी को, अगर आप ज्यादा जोर जबरदस्ती करेंगे तो ये शरीर खराब करने लग जाएगा, तो वो ठीक नहीं है. तो हम मतलब बिना अभी कोई भी एलोपैथिक मेडिसिन लिए डायरेक्ट कुंभक कर सकते हैं? हाँ, आप कर सकते हैं, लेकिन देखिए एलोपैथिक मेडिसिन लेना नहीं लेना ये हमारे अब काम नहीं है बोलना, क्योंकि मेडिसिन हम का हमारा सब्जेक्ट है नहीं, हम देते नहीं है. और मेडिसिन के बारे में हम जो है वो बता रहे हैं, इंफॉर्मेशन दे रहे हैं आपको कि ये इस तरीके से नुकसान कर सकता है. तो वो चीज आपको अपने समझ से करना होगा, मगर ये कुंभक तो आपको करना ही चाहिए. चाहे मेडिसिन ले रहे हैं चाहे नहीं ले रहे हैं, हमेशा कोशिश कीजिए कि अपने बॉडी को एक मौका दीजिए. अगर वो सपोज करिए कि आप सक्षम नहीं हो पा रहे किसी तरीके से ट्रीट करने के लिए, तो बाहर से हम सपोर्ट थोड़ा सा ले लेते हैं, मगर मेडिसिन और नो मेडिसिन कुंभक इज एसेंशियल, जरूरी है. नहीं, लेकिन कुंभक तो एक प्रिवेंटिव मेजर है कि फ्यूचर में ना हो, लेकिन अगर अभी है वर्म, एमआरआई में आ रहा है, कुंभक ही डॉक्टर्स आपको बोल रहे हैं, इकलौता, दोबारा से बताता हूं, कुंभक ही इकलौता क्यूरेटिव मेथड है, प्रिवेंटिव मेथड नहीं है. किसने बोला है आपको प्रिवेंटिव मेथड, प्रिवेंशन एड ऑन है, एड ऑन. मैंने बताया आपको आपका शरीर ठीक करता है हर प्रॉब्लम को, कुंभक उस स्ट्रेंथ को वापस बढ़ाने का तरीका है. तो क्यूरेटिव है कुंभक तो, मगर ये प्रिवेंटिव भी है. मैं ये कह रहा हूं कि अगर आपके शरीर में अगर आपने ज्यादा डिस्ट्रॉय कर दिया, क्योंकि आपका शरीर फिर ठीक नहीं कर पाएगा ना, कुंभक भी करेंगे तो वो स्ट्रेंथ गेन करने में थोड़ा टाइम लगता है, 3 महीने 6 महीने लग सकते हैं. और इमिडिएटली अगर कुछ करना है जो जब आपका शरीर ठीक नहीं है, तो उस समय पे आप मेडिसिन शॉर्ट टर्म के लिए यूज कर सकते हैं, ये मैं बता रहा हूं. मेडिसिन आपके जी शरीर को ठीक करने का तरीका नहीं है, मेडिसिन तो उसको मारेगा ना ज्यादा से ज्यादा, हाँ जी, मगर आपके शरीर ने पाला क्यों है उसको, क्यों ठीक नहीं कर पा रहा, वो स्ट्रेंथ तो मेडिसिन नहीं देगा ना आपके शरीर को.
तो शरीर का क्यूरेटिव फंक्शन को बढ़ाने का एकमात्र तरीका कुंभक है। इट इज क्यूरेटिव बट इट इज ऑल्सो प्रिवेंटिव। जी, थैंक यू सो मच. एनीबडी एल्स फ्रॉम द पार्टिसिपेंट्स? हाँ जी हाँ जी, विश्वनाथ जी बोलिए। कुंभक फॉर डायबिटीज, आई एम परस्यूइंग दैट कोर्स. कैन आई डू दिस कोर्स, दिस अष्टांग चिकित्सा साइड बाय साइड? व्हाट वी सजेस्ट इज एटलीस्ट डू 6 मंथ कस्टमाइज प्रैक्टिस ऑफ डायबिटीज, देन इफ यू स्टार्ट परस्यूइंग दिस यू विल हैव टू ड्रॉप डायबिटीज, देन यू विल हैव टू परस्यू दिस मोडालिटी एटलीस्ट फॉर द नेक्स्ट 6 मंथ आफ्टर कस्टमाइजेशन। दोनों साथ में करने से ना कोई मतलब लोड बढ़ जाएगा आपके बॉडी के ऊपर, है ना। इट इज कुंभक तो थोड़ा लोड है ना, एनर्जी आपके बॉडी का लेता है, तो अगर आप सुबह एक करेंगे शाम को दूसरा करेंगे तो यू माई ड्रेन आउट, क्योंकि ये बहुत पावरफुल चीज है ना। बट यस, अगर आपको जरूरत होगी तो हम आपको बताएंगे कि कैसे आप थोड़ा कुछ पार्ट उसका कुछ पार्ट इसका एडजस्ट कर सकते हैं, बट दैट कैन ओनली हैपन इफ यू हैव डन 6 मंथ्स ऑफ कस्टमाइज प्रैक्टिस ऑफ डायबिटीज। अगर वो कर चुके हैं तब आप ये साथ में करें, हाँ वो नहीं किया तो पहले वो करना चाहिए। कोई और क्वेश्चन पूछना चाहते हैं? नमस्ते स्वामी जी, दिस हाँ इज जी ज्योति. नमस्ते। या ज्योति गो अहेड। रूमेटॉइड आर्थराइटिस में एक कैसे काम करता है? हाउ लॉन्ग विल इट टेक, विल इट क्योर रूमेटॉइड आर्थराइटिस? रूमेटॉइड आर्थराइटिस इज एन ऑटो इम्यून डिसऑर्डर, राइट? इट्स एन ऑटो इम्यून डिसऑर्डर, दैट मींस योर इसको अलग अलग तरीके से देखो, पैरामीटर्स तो लेके आप कुछ भी देख सकते, आरएस फैक्टर है इंक्रीज या योर इम्यून रिस्पॉन्स इज हाइटेंड अप, आपका बॉडी का इम्यून रिस्पॉन्स बहुत ज्यादा है। वॉट इज इट मीन्स इज देर इज लॉट ऑफ रिस्क इन द बॉडी, रिस्क है ना बॉडी के अंदर, रिस्क है तभी वो इम्यूनिटी आपका बार बार ऊपर ही ऊपर बढ़ रहा है ना। प्लेटलेट काउंट कई लोगों का बहुत बड़ा हो रहा है, लॉट ऑफ पीपल वेयर इफ यू मेजर द प्लेटलेट काउंट दे आर हाई, राइट? तो ऐसी चीजों में और एंटी मतलब एंटीजन एंटीबॉडी लेवल बॉडी का जो है वो भी हाइटन अप होता है कई केसेस में। बट द थिंग इज द मोमेंट यू रिड्यूस द रिस्क इफ यू गो टूवर्ड्स द सिम्टम, अगर आप देखेंगे ना रूमेटॉइड आर्थराइटिस में सिम्टम क्या क्या आ रहे हैं, द मोमेंट यू विल स्टार्ट डूइंग कुंभक व्हाट विल हैपन, द सिम्टम विल स्टार्ट गोइंग डाउन, सिम्टम नीचे आने लग जाए। व्हाट इट मीन्स इज द रिस्क फैक्टर इन द बॉडी स्टार्ट्स कमिंग डाउन और योर टॉलरेंस स्टार्ट्स इंक्रीजिंग, आपका टॉलरेंस बढ़ना शुरू हो जाता है, तो आपके बॉडी को इम्यून रिस्पॉन्स की जरूरत नहीं पड़ती। सो कुंभक कैन कंट्रोल रूमेटॉइड आर्थराइटिस, इट कैन ब्रिंग डाउन द इम्यून एलिवेटेड इम्यून रिस्पॉन्स इन द बॉडी एंड इट विल ऑल्सो इम्प्रूव द मेटाबोलिक रिस्पॉन्स, जिससे आपका बॉडी में कोई भी न्यूट्रिएंट अवेलेबिलिटी प्रोटीन अवेलेबिलिटी ऑर्गन्स के लिए ये सब बढ़ेगा। सो व्हाट इज द फर्स्ट थिंग दैट यू विल फी दैट यू विल सी द मोमेंट यू विल स्टार्ट डूइंग कुंभक इज लॉट ऑफ एनर्जी इन द बॉडी, है ना। एंजाइटी फियर लेवल अगर है वो कम हो जाएंगे, बॉडी स्टिफनेस अगर आ रहा है तो स्टिफनेस कम हो जाएगा, द फ्लेक्सिबिलिटी विल इंक्रीज, राइट, द कंफ्यूजन इन द माइंड विल ऑल्सो कम डाउन, द ईज लेवल इन द बॉडी विल इंक्रीज एंड इट विल टेक टाइम, क्योंकि इस रूमेटाइड में तो सीधा शुरू कर देते हैं स्टेरॉइड का ट्रीटमेंट एंड इट इज नॉट अ शॉर्ट टर्म ट्रीटमेंट, इट्स अ लॉन्ग टर्म ट्रीटमेंट, तो बॉडी का काफी डैमेज होता है। So what I will suggest is kumbhak is a must in rheumatoid arthritis, but you don't aim short, you aim a longer term. Ek saal aap committedly kumbhak kar lijiye, lot of problems will go away. So it's a long term kind of a goal you should take, but iska koi dusra alternative nahi hai. Iska koi should you stop taking steroid? No. First, build up the resilience, the strength of the body, and slowly you will see you will not need
स्टीरॉयड, योर स्टीरॉयड लेवल्स विल कम डाउन एंड देन आफ्टर सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम स्टीरॉयड की जरूरत नहीं पड़ेगी. Actually, I'm taking the Ayurveda treatment. It's helping me a little bit. But Ayurveda, you know, Kumbhak is a part of Ayurveda, the strongest part of Ayurveda. Okay. So unless and until you support your body with Kumbhak, the medicine, Ayurvedic medicine will not be that efficacious, efficient nahi hoga. The moment you start Kumbhak, you see Ayurvedic medicine, the efficacy of Ayurvedic medicine will increase. मल्टीफोल्ड. तो आपको उसको भी अगर हेल्प कराना है मेडिसिन से तो कुंभक इज द मिसिंग पार्ट. आयुर्वेद का जो मिसिंग पार्ट है ना दैट इज कुंभक. सो दैट इज व्हाई वी से इट इज नॉट अ पार्ट ऑफ योगा. कुंभक इज नॉट अ, यू कैन यूज कुंभक फॉर योगा ऑल्सो, फॉर समाधि ऑल्सो, दैट इज अ डिफरेंट, बट यू हैव टू यूज इट इन अ डिफरेंट मैनर. वॉट वी आर टीचिंग इज अ पार्ट ऑफ आयुर्वेद, द मिसिंग पार्ट ऑफ आयुर्वेद. So just Kumbhak is enough, or should I do the Hatha Vinyasa? All the entire program is required. Yes, the entire program is required. Every day. Okay. Thank you. Huh? See, we teach three things basically. Yeah. Ha, just a minute. We teach three things: Anganyasa, Hatha Vinyasa, and the Kumbhak therapy part. These three things are actually one module. They are not different. They work complementary to each other. Yes, yes. Next question. Please ask. Yeah, I have one small question. Like, how difficult are these kriyas for a newbie who is not into either yoga or any kind of exercise? There are two aspects that we teach, Anganyasa and Kumbhak therapy, which can be done just by sitting. Kumbhak therapy, you don't even need any kind of a body movement. But for Anganyasa, you need a simple body movement, like certain parts of the body, certain murmurs of the body. You just have to make a specific movement. But Hatha Vinyasa uses the body movement along with Kumbhaka. Right. The murmur, we also call it Marma Vinyasa or Hatha Vinyasa. You can call it Hatha Vinyasa. So it uses breath hold with a particular body movement. That might be a little difficult. We have given a lot of variations to it. But what can be done? You start with Kumbhak therapy, which doesn't need any kind of a movement. Then what happens with Kumbhak therapy? Strength of the body gets built up. Your body becomes more flexible. You can then, the second aspect is you do Anganyasa, which requires minimum body movement. And then after a certain period of time, you'll see your body will become more flexible and you'll be able to do the Hatha Vinyasa. So it can be done in a step-by-step manner. That is how we teach it. After a certain period of time, if you'll be doing the Hatha Vinyasa, you'll be amazed and you'll be happy with your body. At this point of time, you think you'll not be able to do that. But the moment you'll start doing that, you'll become so happy with your body. And the kind of result that you'll get will be amazing. Okay. Thank you. Thank you so much, Swamiji. Swamiji, does it help in weight loss also? Yes, it helps in weight loss. Any kind of Kumbhak. Kumbhak will help in weight loss. But we have a special program for it. Ameda. We call it Ameda. So, if somebody has to just lose some weight, then they can join Ameda. But if you have neuromuscular skeletal issues and along with it you want to find some help, or you want to come out of those problems and then also you lose weight, then obviously you lose weight with this program also. Thank you. Swamiji, I have got a BP problem, lower back problem, L3 L4 L5 bulge problem, and now I'm since last 1 week I'm experiencing thoracic spine pain. What is I'm unable to sleep properly, get up properly. What is blood pressure? Is 140, 80, sometimes 85. I'm taking blood. I take BP medicine. I take BP medicine, diabetes medicine. Okay, so what is the most difficult thing you are facing at this point of time? Thoracic pain and lower back pain.
You join this program. You join this Ashtanga Chikitsa. Yes, yeah, it will help in everything, all the aspects. It will help in your BP also. And BP is not too much for you. I don't know without medicine, what is your BP? But whatever, BP within the range of 180 by 95 is okay. It's not a big problem. Yeah. Okay. You join this program, Guruji. It will help in all the other, even other things. So my lower back and thoracic pain will go, Dr. Guruji? Yes, slip disc issue will be solved? Yes. It's slip disc is happening because the Udana Shakti of your body, the lifting force of your body is weak. So there is a pressure on the spine and because of which the disc is slipping. So we will do alignment of the body. We will increase the fundamental Udana Shakti. And we will also increase the what is called a structural integrity of your body, the Vyana Paksha. So that is how you see you'll get a lot of relief in your slip disc also. Thoracic pain also will get reduced, no? Thoracic pain is happening. Yes, degeneration, yes, you said right. Degenerative, any kind of a degenerative aspect, it can easily be reversed. Yeah, you just need to improve your metabolic efficiency and you'll see a lot of pain can also happen because of some kind of inflammation. So inflammation also happens because of weak metabolic aspect of your body. So the moment metabolism increases, the inflammatory condition comes down. Okay, Guruji. Thank you, Guruji. Guruji, I have a question. Can hiatus hernia be cured? See, hiatus hernia is not a problem unless until it is giving some difficulty. Acidity. Acidity may or may not happen because of hiatus hernia. Acidity majorly acidity happens because the flow factor in the body, the Naga Paksha, the Naga Vayu of your body, if it is not proper, then acidity or acid reflux happens, especially in people who are kapha vata prakriti. So if your body is kapha prakriti, then the reflux of acid happens more. Now it is because of that, not because of hiatus hernia. In very rare cases, the hiatus hernia is a problem. But yes, hiatus hernia is a structural deformity. By doing something called as Vyana Kriya Kumbhak, we increase or improve the structural strength of your body. There is a method included in the whole program, in the whole module. One method, which is called as Vyana Kriya Kumbhak, which improves the structural integrity of your body. So hiatus hernia, if it is not giving a problem, don't pay your attention to it. But if you do it, Vyana Kriya Kumbhak, you'll see any kind of structural deformity or problem can be recovered. Okay, thank you so much. Any other question from the participants? Hello. Yeah, go ahead. Boliye. Anybody from the participants? Guruji, my son is having some skin problem due to which his dandruff, when it falls on the back or on the face, some little boils are coming. So any cure, any kumbhak for this also? What age is your son? He's 29. 29. His Pitta Paksha is not right. The Pitta Paksha, the liver function of the body is not right. And there might be, there can be toxins in the blood also. Right. So we have certain, because we teach certain Shula Kumbhak for correction of the liver, for improvement of the, what you call as the blood ingredients. And you can also consult an Ayurvedic Vaidya
there are certain Ayurvedic medicine which can handle pitta better, but this is a pitta problem. The digestion, the liver function, the metabolism, the heat factor of the body is not in control. So for correcting it, one thing is do this Ashtanga Chikitsa. The other aspect is you can also take a supportive Ayurvedic medicine. गुरुजी हाँ जी बोलिए मेरा नाम मनोज अग्रवाल है हाँ बोलिए बोलिए रायपुर छत्तीसगढ़ से बोल रहा हूँ सर हाँ सर मुझे ना डायलेटेड कार्डियोमायोपैथी ऑफ हार्ट है और इट इज बी है सर मायोपैथी हाँ और साथ में सर मुझे स्लिप डिस्क है डिस्क बल्ज है L5S1 में आपकी वेट आपका वेट क्या है वेट और हाइट थोड़ा बताएंगे तो मेरी हाइट है 5'10" और वेट होगा मेरा नियर अबाउट 97 केजी अच्छा देखो पहली बात मैं बता देता हूं कि मसल का जो कॉन्ट्रैक्शन होता है ना द स्ट्रेंथ ऑफ मसल मसल कॉन्ट्रैक्शन होता है ना वो आपके बॉडी में नहीं हो पा रहा जी सर मसल कॉन्ट्रैक्शन नहीं हो पा रहा तो मसल ढीले हैं एक तरीके से मान के चलिए अब मैं आपको थोड़ा एग्जांपल देता हूं प्रैक्टिकल एग्जांपल और कैसे ठीक हो जाएगा ये टाइम जितना भी लगे इसमें ये कैसे ठीक हो जाएगा वो मैं आपको बता रहा हूं आप कहीं भी टाइट करना चाहते हैं तो क्या करते हैं आप अपने शरीर के किसी हिस्से को हाथ को अगर आप बहुत टाइट करना चाहते हैं तो क्या करते हैं आप ब्रीदिंग ब्रीदिंग नहीं ब्रीदिंग नहीं करते आप कुछ कर रहे हैं दोबारा से कर रहे हैं हाथ में कर टाइट करें हाथ को बिल्कुल पूरे राइट हैंड को टाइट कर लें पूरा टाइट कर लें देखिए पीछे आप क्या कर रहे हैं इसको टाइट करके रखने के लिए सांस को रोक रहे हैं सांस को रोक रहे हैं तो सांस को रोकना आपकी कॉन्ट्रैक्टाइल एबिलिटी बढ़ाता है कुंभक आपकी कॉन्ट्रैक्टाइल एबिलिटी ऑफ मसल्स को बढ़ाता है तो पहला स्टेप मैंने बता दिया ये कुंभक से ठीक होता है यही प्रॉब्लम जो है आपके रीढ़ की हड्डी में भी है क्योंकि होल्डिंग फैक्टर मसल्स का अगर नहीं होगा ना तो फिर आपका स्ट्रक्चरल इंटीग्रिटी ठीक नहीं रहेगा पहली बात तो ये समझिए ठीक है ना तो अभी आपको और क्या क्या प्रॉब्लम हो रहा है अगर ऐसे बताएं तो आपको बता तो दिया डायलेटेड कार्डियोमायोपैथी मगर उससे प्रॉब्लम क्या हो रहा है आपको वो बताएं सर जैसे मेरी सांस बहुत फूलती है और मैं सीढ़ी चढ़ पाता 10 स्टेप से ज्यादा और राइट राइट बस अभी मैं इस पे बात कर लेता हूँ सांस फूलती है ना बहुत ज्यादा फूलती है तो यानी कि आपकी एफर्ट मेकिंग एबिलिटी कम है ना हाँ जी आप जोर नहीं लगा पाते ठीक से जोर लगाते हैं तो सांस फूल जाती है ना पर गुरुजी ये मुझे बचपन से है अरे नहीं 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 वो तो ठीक है समझ गया वो आप सही कह रहे हो कि बचपन से यही तो मैं बता रहा हूं आपको आपकी कॉन्ट्रैक्टाइल एबिलिटी मसल की खराब है वो बचपन से ही है लेकिन मैं क्या आपको सॉल्यूशन बता रहा हूं एक एक स्टेप करके सॉल्यूशन बता रहा हूं यानी कि आपकी जोर जब भी लगाते हैं तो आपकी सांस फूलने लग जाती है यानी जोर लगाने की क्षमता कम है हाँ या ना जी जी जोर कैसे लगाते हैं जोर कैसे लगाते हैं जरा जोर लगाइए अपने एक हाथ को जोर से पुश कीजिए जोर कैसे लगाते हैं सांस रोक के लगाते हैं जी जी तो आपकी बेसिकली जोर लगाने की क्षमता हाँ जोर लगाने की क्षमता कम है तो सांस रोकने की क्षमता कम है क्लियर कट बात तो आपको बढ़ाना क्या होगा जी जी आपको बढ़ाना क्या होगा आप मुझे बताइए सांस की क्षमता बिल्कुल सांस रोकने की क्षमता बिल्कुल सही देखिए आप सभी समझदार हैं ना बार बार कह रहा हूं अपनी लाइफ को ऑब्जर्व करेंगे अपनी बॉडी को ऑब्जर्व करेंगे तो आपको पता है कि सॉल्यूशन क्या है सांस रोकने की क्षमता बढ़ाना ही पड़ेगी यानी कुंभक की कैपेसिटी आपको बढ़ानी ही पड़ेगी कोई और चारा नहीं है लेकिन आपकी जितनी भी प्रॉब्लम है ना अगर मल्टीपल प्रॉब्लम्स हैं तो अपना नंबर छोड़िए कोई आपको कॉन्टैक्ट करेंगे आपकी सारी प्रॉब्लम्स को नोट करेंगे फिर मैं उनको देखूंगा और आपके लिए सबसे बेस्ट प्रोग्राम क्योंकि हम बहुत सारे प्रोग्राम करते हैं तो जो बेस्ट होगा वो ठीक है मैं बचपन से ही मतलब मल्टीपली कॉम्प्रोमाइज हूँ इस चीज को लेके
जैसे कभी डीसीएम हो जाता है, मैं हर एडमिट होता हूँ, हॉस्पिटलाइज होता हूँ, मैंने आपको कुछ कारण प्रॉब्लम बता दिया, जैसे समझिए ना, अभी तक तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं पकड़ पाया ना। जी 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 मैंने आपको बता दिया, आपको ये प्रॉब्लम है, ये बढ़ाना है। जी जी सही बोल रहे, फिर देखिए आप सारी की सारी प्रॉब्लम ठीक हो जाए। जी गुरु जी, ठीक है, बट मैं उन लोगों को बोल रहा हूँ जिनके साथ में मल्टीपल इश्यूज है ना, तो वो अपना नंबर छोड़ेंगे, कोई उनको पूछ के, सारी प्रॉब्लम पूछ के, उनके से थोड़ा डेटा लेके वो मेरे साथ में शेयर करेंगे, तो मैं सबसे जो सबसे सूटेबल चीज होगी ना उस कंडीशन में, वो प्रोग्राम में डायरेक्ट करेंगे फिर आपको। गुरु जी प्रणाम। जी मैंने लिखा है, अपना नंबर भी डाला है और अपनी बीमारी के बारे में। ठीक है, ठीक। हाँ जी बोलिए। हाँ गुरु जी प्रणाम, मेरा नाम प्रभात जैन है। हाँ हाँ, और मेरी उम्र 45 साल है। हाँ जी। मुझे 9 महीने पहले पता चला कि मुझे स्कोलियोसिस है, उसके पहले मुझे कभी पता ही नहीं था कि मुझे कुछ हुआ है। 91-92 में मेरे को बोन टीबी हुई थी, तो मैं उस वक्त साल डेढ़ साल बेड पे था, उसके बाद मैं एकदम ठीक हो गया। उसके बाद मेरे को कभी कुछ फील ही नहीं हुआ कि मेरे कमर में कोई प्रॉब्लम है। अभी इस साल फरवरी में मैंने थोड़ा बहुत ट्रेवल किया तो मेरे हल्का सा लोअर बैक में मेरे को पेन फील हुआ, तो मैंने एक्सरे निकाला, तो मेरे को पता चला कि मेरे को स्कोलियोसिस, डॉक्टर ने बोला कि आपको स्कोलियोसिस है, आपका स्पाइन में हल्का सा मतलब टेढ़ापन है। टेढ़ापन है, ठीक है। हाँ, तो उन्होंने उसके बाद मेरे को बस वही, मैं गुरु जी वो आपका वो फिजियोथेरेपी और जो डॉक्टर ने मेरे को जो एक्सरसाइज बताई, बस मैं उसके ऊपर चल रहा हूँ। अब मुझे बात बताइए, स्कोलियोसिस ठीक होता है कि नहीं होता? सर मुझे तो आइडिया नहीं है, मुझे तो सर डॉक्टर ने बोला। आपको डॉक्टर ने क्या बताया? आपको डॉक्टर ने क्या बताया? डॉक्टर ने बोला कि स्कोलियोसिस है, स्कोलियोसिस का ऐसे तो कोई ट्रीटमेंट है नहीं। हाँ, बस यही रुक जाइए, बस यही पे रुक जाइए, उसे आगे जाने की जरूरत नहीं है। जी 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 जी, यही मैं सुनना चाहता था। हाँ, यही मैं सुनना चाहता था आपसे कि डॉक्टर ने क्या बताया। वैसे तो इसका ट्रीटमेंट नहीं है, मगर ट्रीटमेंट हम ही करेंगे, ये कहानी हर जगह है। डायबिटीज का कोई ट्रीटमेंट नहीं है, मगर ट्रीटमेंट हम ही करेंगे। ब्लड प्रेशर हार्ट डिजीज का कोई ट्रीटमेंट नहीं है, मगर ट्रीटमेंट हम ही करेंगे, है ना। ऑटोइम्यून डिसऑर्डर का कोई ट्रीटमेंट नहीं है, मगर करेंगे तो हम ही। ऐसा है कि गुरु जी बात इतनी सी है कि भाई लाइफ ठीक चलनी चाहिए और बस ठीक, कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए, बस बात इतनी सी। अब मैं आपको बता देता हूँ, जब भी आपके बॉडी के साथ में हम ना, देखिए कभी बीमारी के साथ की वजह से भी होता है, कभी एक्सीडेंट की वजह से हो सकता है, आपके बॉडी के स्ट्रक्चर में डिसअलाइनमेंट हो सकता है। जी बिल्कुल, जैसे आपने बताया बोन टीवी हो गया, बोन टीवी में तो बोन्स का स्ट्रक्चरल इंटीग्रिटी ढीला होता ही है। जी, तो ऐसे में जब आप गाड़ी ले जाते हैं उबड़ खाबड़ जगह पर, हाँ, तो हम व्हील अलाइनमेंट करा लेते हैं। जी भाई, गाड़ी इस तरफ भाग रही है, उस तरफ भाग रही है, व्हील अलाइनमेंट करा लो। हम अपने शरीर को पता नहीं कैसे कैसे इस्तेमाल करते हैं और कितनी चीजों के साथ में हमारा शरीर गुजरता है, मगर इसका अलाइनमेंट ही नहीं करते, इसका अलाइनमेंट ही नहीं करते हैं। जी, इसका अलाइनमेंट तो रेगुलर बेसिस पे करना चाहिए ना। आपके शरीर में 3 अलाइनमेंट की जरूरत होती है, नाभि, कौड़ी, नले। नाभि का अलाइनमेंट चाहिए, मिडल ऑफ चेस्ट का अलाइनमेंट चाहिए और इनर थाई का अलाइनमेंट चाहिए। इनर थाई के ऊपर आपकी कमर टिकी हुई है, जी, जो थाई बोन है ना वो कमर के साथ में जुड़ा हुआ है, उसका अलाइनमेंट करना जरूरी होता है ताकि कमर जो है उसका डिविएशन, उसके जो स्ट्रक्चर है वो इधर उधर ना हिले। जी बिल्कुल, तो ये चीज जो है ना, स्कोलियोसिस केवल किसी प्रॉब्लम की वजह से ही नहीं होता, किसी जोर लगा शरीर पे, एक्सीडेंट हुआ, जोर लगा, गलत वेट उठाया, स्पोर्ट्स के लोगों में हो जाता है, तो ये इसके लिए ना कॉन्टिन्यूस अलाइनमेंट की जरूरत है। पहली बात बता रहा हूं, आपको बता रहा हूं कैसे ये ठीक हो जाएगा। जी ठीक है ना, तो अलाइनमेंट तो आप कर नहीं रहे, अलाइनमेंट करना चाहिए। फिजियोथेरेपी में क्या होता है कि देखिए दो चीजें हैं, बाहर से जोर लगाना अपने शरीर पे और अंदर से जोर लगाना, दो तरीका है। बिल्कुल, इस बात को समझिए। बाहर से आप कैसे जोर लगा रहे हैं शरीर के ऊपर, तो बाहर से जब भी जोर लगता है तो शरीर रेजिस्ट करता है, उसको रोकने की कोशिश करता है। बाहर से जोर लगाना एक लिमिट के बाद अच्छा नहीं शरीर समझता, तो फिजियोथेरेपी आफ्टर सर्टेन फोर्स, बाहर से जो जोर लगाते हैं ना शरीर उसको एक्सेप्ट नहीं करता। जी, ये बात आपको समझना पड़ेगा। अंदर से अगर जोर लगा के आप ठीक करें तो आपका अलाइनिंग स्ट्रेंथ भी ठीक होगा। जी, तो कुंभक जो है ना अंदर से जोर लगाने का प्रोसेस है, अच्छा, और अलाइनमेंट करने का, बाहर से खींच खाच के आपके अलाइनमेंट को कर देंगे,
मगर आपके शरीर का अलाइनिंग स्ट्रेंथ नहीं है तो फिर बिगड़ जाएगा, जी बिल्कुल है ना। तो अंदर से हमारे को इसको ठीक करना जरूरी है। क्या फिजियोथेरेपी लेना चाहिए? हाँ ले लीजिए, जो सपोर्टिव है ले लीजिए। फिजियोथेरेपी में तो कुछ खा नहीं रहा, वो ले लीजिए। दवाइयों का इस्तेमाल बहुत सोच समझ के करना चाहिए। मगर क्या इसमें है, कुछ दवाइयां तो है ही नहीं। हाँ देख वो तो मैं वैसे बता रहा हूँ, सभी को बता रहा हूँ है हाँ ना। मैं समझ रहा दवाइयों का इस्तेमाल सोच समझ के करना चाहिए, और जिसमें एक ट्रीटमेंट है ही नहीं उसका दवाइयों से तो ट्रीटमेंट होगा नहीं, तो दवाई खा क्यों रहे हैं? जी बहुत सारे बिल्कुल लोग बहुत कंडीशन में दवाइयां खा रहे हैं और वो ठीक नहीं हो रहे, वो खराब होते जा रहे हैं फिर भी वो दवाइयां खा रहे हैं। बस वही बात है। डायबिटीज वाला बंदा 100 साल में एक भी डायबिटीज बंदा ठीक नहीं हुआ, और सभी दवाई जी खा रहे बिल्कुल हैं ताकि उनका शुगर लेवल कम हो जाए। मगर उसके बाद क्या होता है, न्यूरोपैथी, किडनी खराब हो गई, हार्ट डिजीज हो गया, ब्लड प्रेशर हो गया, रेटिनोपैथी हो गया, मगर ये नहीं सोच रहे कि वो दवाई की वजह से हो रहा। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ दवाई बहुत सोच समझ के खाना है। बाहर से फिजियोथेरेपी कराना ठीक है, जैसे कि वॉकिंग भी ठीक है, आप एक्सरसाइज भी कर लो वो भी ठीक है, एक लिमिट तक हर चीज ही ठीक है, बहुत अच्छा है। मगर अंदर से अपने शरीर का अलाइनिंग स्ट्रेंथ बढ़ाना, इम्यून रिस्पॉन्स अच्छा करना, मेटाबॉलिक इंप्रूवमेंट करना, मेटाबॉलिज्म बढ़ाना, ये प्राइमरी होना चाहिए, ये प्राइमरी समझ होना गया चाहिए। समझ हाँ गया तो बिल्कुल। ये आप करेंगे ना तो पहली चीज अलाइनमेंट ठीक करेंगे, दूसरा जैसे कुंभक से मैंने बताया मेटाबॉलिक रिस्पॉन्स अच्छा होगा, आपके बॉडी का मेटाबॉलिज्म अच्छा होगा, तो क्या होगा, रीजेनरेशन, जहां पर भी डीजेनरेशन हुआ वहां रीजेनरेशन होगा, बोन डेंसिटी कम हो गई हो जाती है कई लोगों की, क्योंकि कई फीवर जैसे बोन का टीबी हो गया तो बोन डेंसिटी इसमें कम हो जाती है, ऑस्टियोपोरोसिस होने के जी चांस बहुत ज्यादा होते हैं। तो कुंभक करेंगे ना मेटाबॉलिज्म ठीक होगा, बोन डेंसिटी भी बढ़ जाएगी, ऑस्टियोपोरोसिस होने के चांसेस कम हो जाएंगे, दोबारा से इन्फेक्शन में आने के चांसेस कम हो जाएंगे, और जो भरपाई जो खत्म हो गया उस जगह को भरपाई करना है तो मेटाबॉलिज्म से होगा, ठीक है। अलाइनमेंट करेंगे, जी बिल्कुल। मेटाबॉलिज्म इंप्रूव करेंगे तो ठीक हो जाएगा। चलिए थैंक यू गुरु जी, थैंक यू वेरी मच, थैंक कोई और क्वेश्चन? कोई और यू। क्वेश्चन नहीं है कि अभी फिर? मैं हिमानी बोल रही हूँ बैंगलोर से। हाँ जी मेरी बोलिए। सिस्टर ने ये वेबिनार अटेंड नहीं किया, लेकिन ये मुझे इतना अच्छा लगा है कि मैं खुद भी ज्वाइन करना चाहती हूँ। आई वॉन्ट टू गिफ्ट उनको दिस टू हर। कोई, उनको प्रॉब्लम है कोई? उसका डायबिटीज मार्जिन पे रहता है। नहीं, और कोई प्रॉब्लम है? डायबिटीज मार्जिन तो ये बेकार का कॉन्सेप्ट है देखो, ये तो डराने वाला कॉन्सेप्ट है, मार्जिन में तो किसी को भी ले आओ। मेरा नाम सम्राट वर्मा है। एक मिनट एक मिनट एक हेलो मिनट हेलो, एक मिनट वॉइस आ रही सम्राट है? जी, एक हेलो मिनट, मैं हेलो जैसे हेलो, मैं खुद ज्वाइन कर रही हूँ और मैं उसको भी करवाना चाहती हूँ, बट अभी वो इस वेबिनार का पार्ट नहीं है। नहीं देखिए मैं उसकी बात नहीं कर रहा, मैं ये कह रहा हूं कि कई चीजें कॉन्सेप्ट ना हम दिमाग में ढो के रखते हैं कि मेरा प्री डायबिटिक है या मार्जिन ऐसा है, ये सब ढोने की जरूरत नहीं है। आप शरीर पे काम कीजिए, ये सब चीजें आराम से ठीक हो जाती हैं। तो गिफ्ट करना, तो अगर किसी को सबसे बड़ा कोई गिफ्ट किया जा सकता वो तो हेल्थ का गिफ्ट होता है। जी सबसे बड़ा गिफ्ट जो अगर आप किसी को आज के टाइम पे सबसे बड़ा गिफ्ट कुछ कर सकें, तो आज के टाइम पे सबसे बड़ा गिफ्ट हेल्थ का गिफ्ट है। किसी को मालूम, अभी मैं देख रहा था 18-19 साल के बच्चों को हार्ट अटैक आ रहे हैं। जी हाँ तो ये हालत हमने कर दी है शरीर की, और इस शरीर को अगर हम ठीक कर पाएंगे ना तो लाइफ में ऐसा कुछ नहीं है जो हम अचीव नहीं कर सकते। कोई भी अचीवमेंट ना यहां से शुरू होता है, ये जितना केपेबल होगा ना उतना ही आपके जीवन जी में। लोगों के पास में आजकल बहुत पैसा भी बहुत है मगर वो खुश नहीं है, शरीर ठीक नहीं है, 50 बीमारियां हैं, क्या फायदा उस पैसे का? तो ये जो चीज है ना समझिए, ये सबसे, इसीलिए कहते हैं हेल्थ जो है सबसे बड़ा खजाना है। ये जब ठीक होगा ना आपकी लाइफ अच्छी होगी, आपकी लाइफ के एक्सपीरियंस अच्छे होंगे, आप लाइफ में केपेबल होंगे कुछ भी करने के, आपको जीवन जीने का कॉन्फिडेंस आपके अंदर बहुत ज्यादा होगा, कोई काम करने का कॉन्फिडेंस बहुत अच्छा होगा, आपके रिजल्ट बहुत अच्छे होंगे कुछ भी करेंगे तो ये इसको केपेबल बनाना ना सबसे बड़ा गिफ्ट है इस टाइम पे किसी के लिए भी। आप जीवन में कुछ करें नहीं करें दूसरों के लिए, अगर उनकी हेल्थ को इम्प्रूव करने के लिए मदद कर सके ना, इससे बढ़िया कुछ भी नहीं है, बहुत बड़ा बड़ी चीज है ये। और उनको भी बोलिए, उनको वेबिनार तो हमारे यूट्यूब में ये हम डालेंगे या आपके ग्रुप में भी डाल देंगे, तो उनको दिखा दीजिए, उनको लिंक भेज दीजिए, वो वेबिनार देख जी सकते जी हैं। थैंक यू। हाँ जी कोई और पूछ रहे थे? प्रदीप सर इज आस्किंग,
What is diabetes, Majin Guruji, which is safer? देखो सेफ मार्जिन इज देर इज नो स्पेसिफिक सेफ मार्जिन बट आई विल टेल यू देर इज नो रिस्की मार्जिन ऑल्सो. मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूं आपको समझ में आएगा. सपोज करो आप यहां से एवरेस्ट बेस कैंप में जाते हैं ठीक है ना, बहुत ऊंचाई पे चले जाते हैं तो आपके मार्कर सारे के सारे चेंज होंगे कि नहीं होंगे? सारे मार्कर्स चेंज हो जाएंगे मगर कुछ दिन वहां पर रुकिए. यू जस्ट डू अ लिटिल एक्टिविटी, एक्लेमेटाइजेशन कहते हैं, एक्लेमेटाइजेशन अगर आप करेंगे आपके मार्जिन फिर रिकवर हो जाएंगे, या थोड़े नहीं भी रिकवर है थोड़े ऊपर भी रहे तो वो आपके हेल्थ के लिए है. अब जरा ध्यान से सुनिए, आपने जैसे ही टोपोलॉजी चेंज की, जैसे ही एनवायरमेंट चेंज की, आपके मार्कर्स बदल गए. क्या हमने अपना पूरा एनवायरमेंट आसपास का चेंज कर दिया पिछले 50 सालों में? बिल्कुल चेंज कर दिया. क्या आपने हमने भोजन चेंज कर दिया अपना, हाइब्रिड इनऑर्गेनिक प्रोसेस जेनेटिकली मॉडिफाइड चेंज कर दिया पूरा का पूरा. मेडिसिन डालने लग गए शरीर के अंदर, केमिकल बॉम्बिंग करने लग गए अपने बॉडी का. जब इतना कुछ कर दिया आपने चेंज, परमानेंट चेंज कर दिया, तो क्या आपके पैरामीटर्स आपके मार्कर्स चेंज नहीं होने चाहिए? चेंज होंगे तभी तो आपका बॉडी अडाप्ट करेगा उस नए एनवायरमेंट को. तो मुझे एक बात बताइए, ये डिजीज है या अडाप्टेशन है? आपके मार्कर्स जो आगे पीछे हुए पड़े हैं ये डिजीज है या अडाप्टेशन है? क्वेश्चन मार्क, आप सवाल नहीं पूछ रहे, आपको सवाल पूछना चाहिए. ये अडाप्टेशन है और अडाप्टेशन नहीं करने देना क्या ये क्रिमिनल नहीं है? आपका शरीर ब्लड शुगर लेवल बढ़ा के अडाप्ट कर रहा है नई चीज के लिए, या फिर आपके मेटाबॉलिक डिसऑर्डर में खराब शुगर बन रहा है उसको बाहर निकाल रहा है, वो तो काम अच्छा कर रहा है, मगर आपने वो शुगर लेवल मेटफॉर्मिन खा के रोजी ग्लिटोजोन पाइग्लिटोजोन ग्लिबन क्लेमाइड ग्लैकलाजाइड ऐसा कुछ खा लिया और उसको अपने ऑर्गन में धकेल दिया उस शुगर को, आपका ऑर्गन डैमेज हो जाएगा. गलत काम ना करें शरीर के साथ में. अभी कोलेस्ट्रॉल पे यू टर्न लिया है, कल शुगर लेवल पे यू टर्न ले लेंगे, फिर आप क्या करोगे? आपको तो हो जाएगा ना किडनी डैमेज और हार्ट और बीपी इश्यू और न्यूरोपैथी. तो क्या सही मार्कर है? जब तक आपको तकलीफ नहीं बता रहा शरीर, अगर बॉडी में सिम्टम नहीं है तो डिजीज नहीं है. वॉट एवर द नंबर इज, आई कैन गिव एग्जाम्पल. मेरे पास तो अभी 10,000 से ज्यादा के ज्यादा पेशेंट्स हैं. मैं ऐसे लोगों को भी आपके एग्जाम्पल दिखा सकता हूं जिनके 400 लेवल ब्लड शुगर लेवल है, कोई सिम्टम नहीं, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है. तीन तीन हार्ट अटैक भी आ जाएंगे तब भी बच जाएंगे अगर कुंभक करेंगे तो. मैं ऐसे केसेस दिखा सकता हूं आपको, इतने केसेस है मेरे पास में. तो मार्कर कौन सा सही है कौन सा गलत है, आपके बॉडी को समझिए सुनिए. योर बॉडी इज द ग्रेटेस्ट डायग्नोस्टिक इक्विपमेंट ever been made. आगे चल के भी इसके जैसा डायग्नोस्टिक इक्विपमेंट नहीं बनाया जा सकता. आपका बॉडी को इंडिकेट करना चाहिए कि मुझे प्रॉब्लम हो रहा है, तब आपको अपने सबसे पहली चीज आपके बॉडी के स्ट्रेंथ फैक्टर्स पे काम करना चाहिए, लाइफस्टाइल पे काम करना चाहिए. सेकेंड लेवल पे अगर आप जाते हैं तब जाके आपको थोड़ा सा नेचुरल फूड वगैरह या फिर ऐसा कोई सपोर्ट, नेचुरल मेडिकेशन पे जाना चाहिए. थर्ड लेवल पे बहुत इमरजेंसी हो तब आपको केमिकल मेडिसिन का इस्तेमाल करना चाहिए. ये इस तरह इस प्रोसेस से जब तक हम इसको स्टैंडर्ड नहीं बनाएंगे तब तक हम ह्यूमन बॉडी को खराब ही करेंगे. तो पहली बात, मार्कर्स से कोई फर्क नहीं पड़ता, आपका बॉडी के इंडिकेटर्स होने चाहिए, शो करना चाहिए आपके बॉडी को कि मुझे प्रॉब्लम हो रहा है. उसके बाद आपको ये फॉलो करना चाहिए पाथ, कुंभक फर्स्ट, लाइफस्टाइल चेंजेस फर्स्ट, आहार विहार फर्स्ट, आहार सेकेंड लेवल, और थर्ड लेवल पे अगर बहुत इमरजेंसी आ गया, बहुत ही खराब हो गई है शरीर, तो उस समय सपोर्ट देने के लिए जो भी चाहे, चाहे वो केमिकल मेडिसिन क्यों ना हो, तब इस्तेमाल करना चाहिए, ओनली इन इमरजेंसी केसेस. कोई और क्वेश्चन है? सम्राट वर्मा, आप कुछ पूछ रहे थे? हाँ जी, नमस्कार जी.
नमस्कार, बोलिए। अच्छा, मेरी गुड़िया 13 ईयर की है, बट जैसे वो मिर्च वगैरह को छूती है तो उसके जलन होती है हाथों में, और हाथों में पसीना आता है। इतना बड़ा हुआ है गुड़िया के, मगर ये प्रोग्राम उसके लिए नहीं है। एक हम बच्चों का प्रोग्राम करते हैं, तो अपना नंबर छोड़िए, कोई आपसे और भी प्रॉब्लम अगर कुछ है तो उसके बारे में पूछ के ना मुझसे सजेशन लेंगे, तो हम आपको सही प्रोग्राम की तरफ में डायरेक्ट कर सकते हैं। ठीक है ना, जी हम इसमें जो है 16 साल से ऊपर के ही लोगों को ले सकते हैं। ठीक है, ओके। नमस्ते स्वामी जी, मैं नमस्ते, मंजू नमस्ते। प्रधान बोल रही हूँ। हाँ बोलिए बोलिए। हेलो, बोलिए बोलिए बोलिए। हाँ मुझे ये नी पेन है, ये 21 से हो रहा है, 2021 से मुझे अच्छा, ये ट्वेंटी नी वन पेन से हो है। रहा है। और डॉक्टर ने बोला कि स्क्वाट नहीं करने का, वेस्टर्न पैन नहीं चलाना, इंडियन पैन नहीं चलाना, सीढ़ी मत चलाना, ये सब। वो नी आप एक ऑस्टियोआर्थराइटिस बार आप कैमरा ऑन कर सकते हैं जी। क्या? आप कैमरा ऑन कर सकते हैं क्या? मैं आपको देख सकता हूं? कैमरा, मैं तो पूरा यहाँ कैलिंग बहुत ठंड जगह है, अभी तो पूरा ये लगा हुआ है। नहीं, आपकी आपके चेहरे को देख के मुझे ये समझना था कि दोष क्या आ रहा है आपके अंदर। ठीक है, ठीक कोई है, बात नहीं, कोई बात एक बार नहीं। बोल दो कीजिए स्वामी जी, हाँ यू साउंड आपका, ऑल्सो स्ट्रॉन्ग हाँ आपका इन हाइट दिस। वेट क्या होगा वो भी थोड़ा बताएंगे? आपका हाइट वेट भी थोड़ा बता देंगे, या तो आप ना नंबर छोड़िए ना, कोई आपसे डिटेल बात करके फिर हम आपको बताएंगे कि आपके लिए क्या सूटेबल है, क्या क्यों प्रॉब्लम आ रहा है, कुछ अंदाजा लग जाएगा हमें, तो हम आपको फिर प्रोग्राम की तरफ में डायरेक्ट कर सकते हैं। Anybody else would like to ask their questions? प्रदीप, प्रदीप जी, मैं आपको फिर से बता रहा हूँ कि कोलेस्ट्रॉल अच्छी चीज है, खराब चीज नहीं है। एलडीएल एचडीएल सब सारे डीएल अच्छी चीज हैं, तो इसकी चिंता ना करें। मगर अगर आपके शरीर में न्यूरो मस्कुलो स्केलेटल प्रॉब्लम है तो ये प्रोग्राम आपके लिए है, आपको ठीक कर देगा। चाहे इसको, क्योंकि इसमें वात पित्त कफ तीनों पक्ष हम इसमें अलग अलग स्टेजेस में हम सिखाते हैं चीजों, तीनों को हाँ कंट्रोल किया ही जाता है। कई बारी क्या होता है, नी पेन जो होता है ना टेम्पररी होता है, इसीलिए मैंने कहा नी पेन कई लोगों में टेम्पररी होता है। वो सोचते हैं कि अब नी पेन शुरू हो गया, अब क्या होता है, वो दवाई खाएंगे, दर्द की दवाई खाएंगे, तो उसका रीजनरेशन नहीं हो पाएगा ठीक से। फिर क्या होता है, आखिर में तो डॉक्टर ने वही बात बोलनी है कि घुटने बदलवा लो जी, है ना। तो टेम्पररी में ना वैसे भी चिंता करने की जरूरत नहीं होती है, बॉडी विल रिकवर बिकॉज ऑफ सीजन और बिकॉज ऑफ सर्टन सिचुएशन। समबडी माइट गेट इन टू वात दोष जिससे नी पेन आएगा। वैसे भी मैं आपको थोड़ा सा वैसे बता दूं कि अगर आपका चेहरा थोड़ा काले पने की तरफ में जा रहा है, अगर आप देख रहे हैं रोज कोई ऑब्जर्व कर रहा है, तो वो वात दोष आ गया। थोड़ा उसके अंदर रेडिशनेस, आंखों में लालीपना आ गया, होठों पे लालीपना, रेडिशनेस आ गया तो पित्त पक्ष होगा, जीभ में रेडिशनेस आया या जीभ पे वाइट डिपोजिशन होगा तो कफ दोष आता है। तो अगर दोष बहुत मतलब आया हुआ है, काफी टाइम तक चल रहा है, तो यू मस्ट वर्क अपॉन योर बॉडी टू करेक्ट इट। ये तो करना ही चाहिए। नी पेन के लिए तो ये प्रोग्राम है ही, देखिए जेनेरिकली नी पेन के लिए तो ये प्रोग्राम है ही। स्वामी जी, सॉरी, मैं मेरा ये नेटवर्क इश्यू के कारण मैं ये वीडियो नहीं ऑन कर पाई, कोई अभी बात कर नहीं, कोई सकते? बात नहीं। हाँ हाँ करो करो। ठीक हाँ है। ठीक। हाँ और क्या क्या प्रॉब्लम है आपको, और कुछ भी प्रॉब्लम है नी पेन के अलावा? नी पेन के अलावा भी कुछ प्रॉब्लम है आपको? मेरे
मैंने कॉल किया, मैंने आपसे बात किया था, वो नी पेन हाँ था, नी ऑर्थोसिस, नी पेन के बट ये मुझको अलावा सुनाई सुझाई। और क्या प्रॉब्लम है आपको? और क्या क्या प्रॉब्लम है? आपका नेटवर्क वीक है प्रदीप जी, आपको ये प्रोग्राम ज्वाइन करना चाहिए। आपके साथ में और भी थोड़ा है, कुछ और इश्यू है, माइंड रिलेटेड भी है, तो प्लीज ज्वाइन दिस प्रोग्राम। गुरु जी एक बार आप चेक करके थोड़ा सा हाँ बता कर लिया मैंने, सकते तभी बताया मैंने आपको कि आपके साथ में उसके अलावा भी ना माइंड रिलेटेड थोड़ा स्ट्रेस फैक्टर्स वाला भी इश्यू है, हैं। तो आप ये करिए जॉन। स्ट्रेस फैक्टर्स है गुरु जी। और गुरु जी थोड़ा सा बाकी वेट लॉस भी करना था, तो इसके लिए ही हाँ पूछना था कि थोड़ा सा कैसे हेल्प कर सकता है ये। हाँ वो भी है, थोड़ा डिप्रेसिव टेंडेंसी भी है, तो वेट लॉस तो हो जाएगा, उसकी चिंता मत करें। अभी जो मेजरली जो आपको ठीक करना है वो इसमें हो जाएगा, अष्टांग जी चिकित्सा जी वाला प्रोग्राम, ये वाला प्रोग्राम ही ज्वाइन करें आप, जी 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 ठीक है? बाकी उनको भी मैंने देख लिया था, वो ये प्रोग्राम ज्वाइन कर सकती हैं, उनका वेट का भी थोड़ा सा इश्यू है, बट ये प्रोग्राम वो ज्वाइन कर सकती हैं। क्या नाम था उनका, तो गई क्या, मंजू प्रधान। मंजू प्रधान? ठीक है, विल क्लोज दिस वेबिनार, इट्स मोर देन द टाइम। आप लोगों का वेबिनार में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, आभार। आप लोगों का जीवन बहुत हेल्दी हो, सुखमय हो, वैभवशाली हो, ऐसी हमारी शुभकामना है। थैंक यू सो मच टू ऑल द पार्टिसिपेंट्स। गुड नाइट, स्टे वेल, स्टे हैप्पी, साइनिंग ऑफ।